come back again with our interview class, right? So all of you are ready to learn something different today? Yes, sir. Okay, so I want your intros as per the our manners and etiquettes that we should give something to public that would be helpful to those who are unable to visit in today's class. But I want before that who you are, you should know this only. So you have to just tell me your name and what is your aim of life so that we will prepare for that interview. Right, students? So please have your introduction, please. Good morning, sir. I'm Deepika. I want to be a successful scientist. Okay. Deepika want to be a successful scientist. Very good. Next, please. Hello, I am Dhani. I'm MSc Mathematics and BA and I want to be a good scientist. Right. Next, please. Hi, I am Sejal and I want to make my career in cybersecurity. Next, please. Hello, I'm Sonia Chavla. I'm successful economics lecturer name. Good morning, sir. I'm Lalita Ahuja and I want to be an ideal leader. Good morning, sir. I'm Jimmy. I want to be an army officer. Good morning, sir. I'm Varun Bansal. I want to be a successful businessman. Next. Next. I'm Pranasama, I want to be a successful scientist. Good morning, I'm Jigyasumita, I want to be an engineer. Good morning, I am Bhaskar Parmanand, I want to crack SSB. Next, please. Good morning, everybody, I'm Rakesh Patak, I want to be an army officer. Anything about you? अपना name बता दीजिए, आप क्या बनना चाहते हैं? क्या आपका नाम क्या है? रामस्वरूप. Okay. I'm also doing in electricity board. Very good. Next, please. क्या बनना चाहते हो आप? Engineer. Very good. Next. Good morning, everyone. I'm Kaman Singh and I want to play SSB. Next. My name is Shubham Chaudhary and I want to become an army officer. Okay, students. So come back on our topics. While asking your intros, I found something that you all have different aims, right? So when we were listening a movie, I made a list of some of my students who were the selectors of various places and they are enjoying their life a lot and they have come to me for interview preparation only. Starting from the last boy, Shubham Chaudhary, and Shubham has come to me for a lieutenant post. So I would like to tell Shubham that one of our students, his name was Saurav Bhatt. He has also got selected as a lieutenant. He has come to us for this purpose only. He was from army and his father is a clerk over there only. And now he has earned a good name. As per the lecturers are there, most of the school lecturers, whether it is a Nosgay school, whether it is a BDS school or Jain school or any other school of Sri Ganganagar, either BSF or you can take any other school, even Mayur school teachers are my students and they crack their interviews in a very efficient manner. Coming on our bank aspects, we have not many students with banks. If I name few of them, I have one of my good student, Ila Watts. She is in LIC today. I have one of my best students, recently got selected in Kendriya Vidyalaya. His name is Anil Punia. And one more student, Ravi Kumar. He also got selected for Kendriya Vidyalaya only. One of my good student, Ankush Gumbar. He came to me for LIC ADO and he got selected. Recently, two students has come to me. One is Gunjarika Khurana and the another is Rajat Angi. They have come to me for an interview of Bank of Baroda, PO. And their result is about to come. Still, it is in pipeline. Coming on our next girl, Ekta Sharma. She got selected in ICSC PO. One of our student, very intelligent student, Palvi Miglani. She is presently working in Axis Bank. We have our student, Yogita Sharma. She is presently working in BDIS. We have our student of Shikha Agarwal, she is working in Mayur school. One of my students, she has come to me for spoken English course, only to learn English. And do you know student where she got selected? She got selected for English teacher only, first in the tiny tots and presently Kamaljit is working in BSF. So there are results provided my students are eager to get those results. If you have the guts, we can. And I have already given you notes. Have you gone through those notes? Yes, yes, sir. We will go through these notes one by one and we will learn every point of interview and we will prepare our interview in such a manner that whatever interview it is, it doesn't matter. Recently, one boy has come to me for RAS interview. He is working in Income Tax Department. Mr. Surinder has come to me for RAS and I believe the result is about to come and he will definitely get selected. Last year, one of our student has come to me for RGS.
to become magistrate. His name was Navneet Agarwal and he got selected and today he is a magistrate. And before 2 years, he was rejected only for his body language. So I will tell you the importance of body language also during our interviews, right? We have our students, recalling his name, he is a Sharma and I am not recalling. He got selected in Navodaya and presently I think he is working in Mizoram. So students are far away but they are earning a lot. One of my students, Tarun Modi, he has recently met me and he told, sir, I am in Sun. One student yesterday met me, Naresh, he told me, sir, I am presently working in Mankind. So pharmaceutical have good scope and in Ganganagar, if there are 700 medical labs, out of those 450 students are my students, those who are working as a medical reps. So in interview, we have complete command. Our book is also coming regarding interview, that is Universal Interview and Group Discussions. And we feel as if that it's a quite interesting part and you can gain 100 out of 100. Just you have to prepare accordingly. The notes which I have prepared you today and will start are only based to make ourselves the prudent personality in front of an interview. There we are not supposed to show our knowledge or talent. We just show our knowledge there because we already have written exams from written exams. We have to show the thing to show a good person. The main thing is that another person starts liking you, he should say that yes, good person, yeah, he is a good person. It is not that you should be arrogant, you should be anything. You should look as if that you are really a dynamic person and those who have come, you should not degrade them at all with your words. You have to just show the interviewer that yes sir, I am a caliber person. Agar aap mujhe lete toh achhi baat hai. Agar aap mujhe nahi lete, toh mera selection toh kahin na kahin zarur hoga. Magar ye baat aapko bolni nahi hai. This thing, the interviewer should understand itself. Use apne aap samajh mein aane chahiye ki yaar yes, aisi situation hai. Ye ladka toh kahin na kahin, ye girl toh kahin na kahin bahut achhi jagah adjust hogi hogi, ho gayi hoga. Magar agar humne nahi liya toh hame loss hai. Isko koi loss nahi. So coming back on the topics, hum apne topics pe shuru karte hain. Let's see what we will learn over here. There are some do's and don'ts. Today we are going to discuss what are things we have to do in interview and what not we should avoid those things. So one of the my reader, would you like to read Deepika? Yes. For me, first line please. Remember that the interviewers are men of the great experience. So hamesha yaad rakho, interviewer ek great experienced man hai. You can't bluff them at all. Wo bahut bahut experienced log hai. They are well trained personalities, that's why they are sitting over there. Many people are asking me for some senior interviews. Jaise mera ek student tha, Akash. Akash naam tha uska. Akash is from Kesari Sirpur and he got selected for income tax inspector. There were three students, Satvir, Akash and one was Ramchandran. Among them, two Ramchandran and this Akash, I think, they were working in FCI also, Food Corporation of India. And they have come to me for an interview of income tax inspector and they cracked the interview. Now they are working as an income tax inspector and they got selected. So the thing is, the interviewer are very challenging persons. Even they keep some psychologists also in interview. और वो psychologists भी रखते हैं आपके लिए. जो psychologist आपसे question नहीं पूछेगा, just आपको देखता रहेगा और analysis करता रहेगा. Next please. They are fully acquainted with the nature of the duty and qualities required of a person for the particular job. बिल्कुल, they are fully acquainted, filled with, भरे हुए होते हैं, उन्हें पता होता है भली भांति किस तरीके का व्यक्ति हमें लेना है, किस तरीके का व्यक्ति हमें reject करना है. अब interview की एक अच्छी बात बताऊंगा आपको. Interview starts with your first question. When they will ask your question, whatever answer you will give, interview starts over there. हमने जो पहली बात बोली अपने बारे में या पहला आंसर दिया है, इंटरव्यू वहां से शुरू होता है. कभी ये ना सोचें दैट द इंटरव्यूअर इज वेल प्रिपेयर्ड, उसने 10 क्वेश्चन आपके लिए प्रिपेयर किए हैं और आपसे पूछेगा 10 क्वेश्चन उसके लिए, ऐसा कभी नहीं होता. इंटरव्यूअर जस्ट एक इंटेलिजेंट आदमी है, वो तो बैठ जाएगा, आपको बुलाएगा, जैसा आपने पहला जवाब दिया उसके बेस पे आपका सारा इंटरव्यू चलेगा. तो द टू थिंग्स आर देयर, वन इज यू अवॉइड, आप अवॉइड करो, आप बचो इंटरव्यू से. छोटी छोटी बातें बताओ. When many students are coming me for banking, बहुत से student मेरे पास banking के लिए आते हैं. मैंने अभी आपको banking का बताता, तो most of the these banks in Ganganagar, in all these banks my students are there either as a PO or as a clerical post. Maximum are our students, they have come to me for interview only. What happened during an interview? Many times they say me, sir, हमसे question put up करते हैं और हम बहुत ज़्यादा उसके अंदर detail में नहीं बताते. हमसे बोलते हैं hobby. तो हमें किसी टीचर ने बता रखा है कि आप मॉर्निंग वॉक हॉबी बता दो, कोई क्वेश्चन ही नहीं उठेगा. और बात भी सही है,
आप गार्डनिंग बता दो, ज्यादा क्वेश्चन ही नहीं उठेंगे, आप बच जाओगे। मगर अगर आप हर आंसर में, मेरा क्वेश्चन ये है, इफ एवरी टाइम यू विल थिंक दैट आई हैव टू एस्केप वेयर यू विल स्विम, आप फिर स्विम कहां करोगे? इफ यू विल थिंक ऑलवेज एवरी टाइम आई हैव टू एस्केप ओनली, मुझे बचना ही है, तो हमेशा ये नहीं सोचना कि मुझे बचना ही है, कभी कभी ट्रैप करो इंटरव्यूअर को, यू शुड प्रिपेयर वेल अकॉर्डिंगली एज पर द इंटरव्यू, और वी विल सी इन डिटेल इन टुडेज क्लास दैट हाउ टू ट्रैप द इंटरव्यूअर। उसको लगने मत दो कि आप उसको ट्रैप कर रहे हो, आप उसके लिए एक बढ़िया जाल तैयार कर रहे हो और उसको फंसाओगे, ऐसा मत लगने दो। मगर सब कुछ आपको ऐसा करना पड़ेगा, तभी आप एक इंटरव्यूअर की नजरों में बहुत डायनेमिक बन सकते हो। तो यू शुड हैव अ गुड ट्रैप ऑफ क्वेश्चंस, अपनी आंसरिंग इस तरीके से रखो कि उसमें से क्वेश्चंस निकले और उन क्वेश्चंस का आंसर आपके पास बेस्ट से बेस्ट हो। प्लीज कंटिन्यू योर रीडिंग। दे कैन जज अ पर्सन वर्थ एंड हिज कैपेबिलिटीज फ्रॉम हिज वर्ड एंड एक्सप्रेशंस। बिल्कुल, आपके एक्सप्रेशंस बहुत कुछ कह देते हैं। Yesterday I was taking an interview of government college boys, and one of our PD student Lalita was with us, and when Lalita asked a simple question from a boy, Lalita you asked also many questions, when you asked this question from one boy about Sri Ganganagar, and he stated 2-3 things, but if he would have stated good things like literacy rate, like population, like density, if he should have something about the census of 2011, he should gain a good impression on Lalita, but he hasn't. Uske jo words the, sir yahan par andhvidyalaya hai, so his words were very simple words and there were no questions over there. Lalita tried her best to make him speak more, but still he did not. Magar interviewer aisa bahut rare case mein karega, wo hamesha ye koshish karega ki aapke upar pressure banaye, आपके ऊपर प्रेशर बनाए, ज्यादा बनाए, आपसे एकदम से पूछेगा। लेफ्टिनेंट के इंटरव्यू में तो आपके पास एकदम से क्वेश्चनिंग होती है, एक साथ फायर राउंड होता है, एक साथ आपसे क्वेश्चनिंग होगी, तो एट दैट टाइम यू हैव अ बिग प्रेशर, सो यू शुड बी रेडी फॉर दैट। कंटिन्यू योर रीडिंग प्लीज। गिव योर बेस्ट टू द इंटरव्यूअर्स, कवर योर वीकनेस थ्रू द प्रेजेंटेशन ऑफ अदर अचीवमेंट्स। वेरी गुड, गिव योर बेस्ट टू द इंटरव्यूअर, जितना उसके उसे बेस्ट इंटरव्यू दो अपनी तरफ से, अपने उसे कोई कमी मत रखो, डोंट गिव। एंड सबसे बड़ी बात क्या है, वीकनेस, दो पॉइंट आते हैं स्टूडेंट जब कभी हम इंटरव्यू देने जाते हैं, वन इज योर स्ट्रेंथ एंड अनदर इज योर वीकनेस। जो पर्सन इन चीजों को समझ गया है, हु कैन अंडरस्टैंड दीज टू थिंग्स कैन डू अ मिरेकल। देयर आर फोर थिंग्स टू अंडरस्टैंड, टू आर इन अवर हैंड्स, टू आर नॉट इन अवर हैंड्स, दोज आर अपॉर्चुनिटीज, एंड द लास्ट बट नॉट द लिस्ट इज थ्रेट्स। सो दिस इज टोटली नोन एज स्वॉट एनालिसिस। इसको क्या बोलते हैं? SWOT analysis. SWOT analysis can be made for man, can be for a company, we can make for organization, anywhere. हम अपने लिए भी SWOT analysis कर सकते हैं. It includes what? Strengths, weakness, opportunity and trend. These two things are in our hands. Strengths हमारे हाथ में. If we are lacking English, we can develop English. So this is what? कि हम अपनी weakness को और कम कर सकते हैं, और कम कर सकते हैं. अपनी strengths को और बढ़ा सकते हैं, और बढ़ा सकते हैं. But the thing is, people would ask you in your interview कि आपकी strength क्या है, आपकी weakness क्या है। तो always do one thing, you should tell your strengths more, ज़्यादा बताओ आप, और weakness हमेशा कम बताओ, और light weakness बताओ, light। Yesterday one girl has conveyed me in an interview, sir, my weakness is कि मुझे गुस्सा होता है। अब बताइए ये weakness छोटी है कि बड़ी है? ये बहुत बड़ी weakness है। You should not say such weakness. अगर आप इस तरीके की weakness बहुत आउट करते हैं, you gain very less marks. But if you straight, sir, my strengths, दो तीन अच्छी सी strengths आप तैयार करके जाओ. There are number of strengths. You can say I'm confident person, I'm honest person, punctual, creative, determined, dedicated, hardworking, optimistic, positive attitude, hardworking, versatile, whatever. But that should look in your face also. Means your face resembles that you have this strengths. If you are showing that you are a confident person, your body structure should be very confident. You should sit in a very dynamic manner. Yes, sir, I am a confident person. But not like in a slow manner, sir, confident. कि हाथ लगाते ही गिर जाएगा. तो ऐसा weakness, ऐसी strength नहीं देंगे. Next is, if suppose they would ask you, what is your weakness? It's a very simple question and usually being asked in every interview. ये एक बहुत ही dynamic question और हर बच्चा मुझसे आगे पूछ रहा है, sir, weakness क्या बताऊँ? तो मुझे ये बताइए सबसे पहले स्टूडेंट्स, व्हाट आर द वीकनेसेस ऑफ पीपल स्टैंडिंग आउटसाइड दिस क्लास? क्या कमियां होती है लोगों में, मुझे बता सकते हो? लोगों में क्या कमी है? लैक ऑफ
चलिए लैक ऑफ कॉन्फिडेंस हम एक पॉइंट ले लेते हैं, लैक ऑफ कॉन्फिडेंस। कोई और पॉइंट आपको लगता हो मैं बताऊं? एक आज मैंने नोटिस किया था, वेरी गुड, मैंने जो नोटिस किया था वो था शॉर्ट टेम्पर और इम्पेशेंस। इम्पेशेंस है लोगों में, और क्या है, क्रिटिसाइजर है, नेगेटिव थिंकर्स है, लेजी है, थोड़े से आलसी है, क्या करेंगे सर थोड़ा कम कर लेंगे, बहुत है लाइक दिस। तो दे विल दे आर सेइंग सर दीज आर द वीकनेसेस दैट पीपल मोस्टली हैव। अब मुझे ये बताइए स्टूडेंट्स कि अगर ये वीकनेसेस है और आप इंटरव्यू में जाते हैं और पीपल वुड आस्क यू यस व्हाट इज योर वीकनेस, यू सेड सर मेरे अंदर ना कॉन्फिडेंस नहीं है बिल्कुल भी, और कस्टमर आएगा तो मैं आपको बुला लूंगा बाकी आप देख लेना, तो बताइए उसके चांसेस है क्या सिलेक्शन के ज्यादा? राइट, इफ एनी गर्ल ऑफ माई स्टूडेंट, इफ आई विल से सोनिया इज गोइंग फॉर इंटरव्यू और सोनिया एक लेक्चरर के इंटरव्यू दे रही है और सोनिया को बोलते सोनिया अपनी वीकनेस बताओ, एंड सोनिया स्टेट्स सर मुझे गुस्सा होता है, तो बताओ सोनिया आपका सिलेक्शन होने के चांस ज्यादा है कि कम है? कम है, राइट? क्यों? क्योंकि आपने बहुत बड़ी वीकनेस बता दी, राइट? तो इस तरीके की वीकनेस हमें नहीं इग्नोर करनी। इंपेशेंस, ये भी बड़ी वीकनेस है, इट्स अ बिग वीकनेस। इफ यू स्ट्रेट दैट सर आई एम इंपेशेंट, इट मींस व्हाट डू यू नो दैट सर अगर आप मुझे सिलेक्ट करते तो ठीक है, अदरवाइज दो चार कंपनियां और भी है मैं वहां जा रहा हूं, राइट? इट मींस दिस, सो यू शुड नॉट से आई एम इंपेशेंट। नेक्स्ट वर्ड्स योर क्रिटिसाइजर, निंदा करना। सर निंदा करना मुझे बहुत अच्छा लगता है, बाहर जाके मैं आपकी भी निंदा करूंगा, आप करना। तो बताइए ये सही है कि गलत है? अगेन दैट्स अ रॉन्ग वीकनेस। कमिंग ऑन द नेक्स्ट दैट इज लेजी, लेथार्जिक। सर आप मुझे 10 बजे बुलाओगे ना, मैं 12 बजे तक आ जाऊंगी या आ जाऊंगा, आज जरूर जाऊंगा सर। तो बताइए ये वीकनेस है कि नहीं है? ये एक अच्छी वीकनेस है और बहुत बड़ी वीकनेस है, अगर आप ऐसा हाईलाइट करते हो तो इंप्रेशन डाउन ही होगा, ऑब्वियस है बड़ी वीकनेस है। कमिंग ऑन द नेक्स्ट सबसे बड़ी, सर वन डे आई विल फॉल एंड मेक यू ऑल्सो फॉल, एक दिन मैं भी डूबूंगा और आपको भी ले डूबूंगा। तो बताइए ऐसी वीकनेस बता सकते हैं क्या? क्योंकि मैं नकारात्मक सोच का व्यक्ति हूं, मैं पॉजिटिव सोच ही नहीं सकता, तो बताइए ऐसी वीकनेस हम कह सकते हैं स्टूडेंट्स? हम ऐसी वीकनेस कभी भी नहीं कह सकते, वी कांट से सच वीकनेसेस एट ऑल, सो आई शुड टोटली अवॉइड दीज वीकनेसेस। अब स्टूडेंट्स जब क्वेश्चन राइजेस तो फिर क्या कहा जाए? वी शुड नो दिस ऑल्सो, अगर हमने ये नहीं कहना तो क्या कहा जाए, व्हाट वी शुड से? नाउ द क्वेश्चन राइजेस कि अगर हमें वीकनेस नहीं कहनी तो हम क्या कह सकते हैं? तो हम कह सकते हैं हमारे वीकनेसेस को लाइट कर सकते हैं। हम कह सकते हैं सर आई नीड टू इंप्रूव माय हैंडराइटिंग, क्योंकि हैंडराइटिंग इंप्रूवमेंट का कोई एंड नहीं है बच्चों, जितनी मर्जी अच्छी कर लो आप और अच्छी कर सकते हो। तो आई नीड टू इंप्रूव माय हैंडराइटिंग, बट स्टिल आई शुड से कि फॉर टीचर्स पोस्ट और लेक्चरर्स पोस्ट यू शुड नॉट से दिस। टीचिंग जॉब के अंदर आप ये नहीं कह सकते कि मेरी हैंडराइटिंग बहुत बुरी है, मगर आप ये छोटी वीकनेस है। नेक्स्ट वीकनेस इज यू कैन से आई नीड टू इंप्रूव माय इंग्लिश ग्रामर। इंग्लिश ग्रामर हैज नो एंड, हम हर संडे लेक्चर्स देते हैं, हर संडे आप भी सुनते हो, हर बार आपको एक नई बात पता लगती है। इट्स का मतलब क्या है कि इंप्रूवमेंट हर समय की जरूरत है, आपको कितना भी आता हो आपको ये लगेगा कि मुझे इंप्रूव और होना चाहिए। तो सी हियर यू कांट से सर माई वीकनेस इज दिस दिस। So now comes when you are studying your grammatical portion, there is no end. तो आप बोल सकते हो मेरी हैंडराइटिंग इंप्रूव करने वाली है सर मुझे थोड़ा, और यू कैन से आई नीड टू इंप्रूव माई इंग्लिश ग्रामर। इवन वन मोर वीकनेस, आई नीड टू इंप्रूव माई फ्लुएंसी इन इंग्लिश, यू कैन स्टेट दिस, बिकॉज फ्लुएंसी ऑल्सो हैज नो एंड। इफ यू आर फ्लुएंट इनफ स्टिल यू कैन से आई नीड टू बी मोर फ्लुएंट, तो यू कैन से दैट माई वीकनेस इज नीड टू इंप्रूव माई फ्लुएंसी। अगर आप इस तरीके की छोटी वीकनेसेस बताते हो इट गिव्स अ गुड इंप्रेशन इन द आईज ऑफ एन इंटरव्यूअर। कमिंग ऑन द नेक्स्ट, that is your opportunity and threats. These two things are not in our hands students at all. ये दो चीजें हमारे हाथ में बिल्कुल भी कभी भी नहीं होती है। अब बात आती है कि अगर नहीं होती है फिर हम इसके बारे में क्यों सोचे? हमें सोचना पड़ेगा क्योंकि ये हमें कब मिल जाए हमें पता नहीं। एनी टाइम एनी वेयर वी कैन गेट एन अपॉर्चुनिटी, सो वी शुड बी रेडी। और अपॉर्चुनिटी अवेल मालूम कौन करता है? द वन हु हैज स्ट्रेंथ्स, इसके पास स्ट्रेंथ है वो अपॉर्चुनिटी अवेल करेगा। बट ऐसे बोलते ना कि एनी टाइम डेथ कैन कम एनी टाइम, डेथ कभी भी आ सकती है ना, तो ये डेथ ये थ्रेट होगी, लॉस इन बिजनेस, डेथ और वट एवर द रॉन्ग थिंग्स यू कैन थिंक ऑन योर लाइफ, दैट इज योर थ्रेट्स। तो कभी भी बुरा वक्त भी आ सकता है, तो इट इज ऑलवेज स्टेटेड दैट यू शुड होप फॉर द बेस्ट,
एंड प्रिपेयर योरसेल्फ फॉर द वर्स्ट. हमेशा अच्छे की कामना करो मगर बुरे समय के लिए भी आप हमेशा तैयार रहो. तो यू विल नेवर लूज इन योर लाइफ. दीज टू थिंग्स आर वेरी नाइस. इफ द पर्सन वंस वी डू अवर स्वॉट एनालिसिस वी गिव गुड इंप्रेशन एंड द इंप्रेशन कम्स फ्रॉम द सिंगल पॉइंट दैट इज व्हेन पीपल आस्क यू हु आर यू एंड यू स्टेट दिस थिंग इन थ्री मैनर्स. यू कैन स्टेट इन थ्री मैनर्स इवन योर नेम. आप तीन वेज में बता सकते हो. यू कैन से माय नेम इज. यू कैन से माय सेल्फ. इफ आई विल नेम एनी ऑफ यू. अगर मैं सेजल का नाम लेता हूं तो मैं बोलता हूं माय नेम इज सेजल. और आई कैन से माय सेल्फ सेजल. एंड लास्ट इज आई एम सेजल. अब इसमें ये देखो स्टूडेंट्स माय नेम इज. थोड़ा सा क्या लगता है किड लाइक. अगर सेजल यूकेजी एलकेजी में होती तो उस रंग चल जाता. मगर अब अगर हम बोलते कि सेजल इज सेइंग माय नेम इज तो थोड़ा सा बच्चों का सा लगता है. Having on the next aspect, myself, it shows little ego. थोड़ा सा अखड़पन, घमंड, arrogance word use कर सकते हैं. Arrogance. So it looks as if that the person is arrogant enough. Or it's a reflexive pronoun. We can't make it use in a subject forms. Reflexive pronouns को हम कभी भी subject forms में use नहीं कर सकते. Herself, yourself, themselves. क्या हम कभी इससे sentence बना सकते हैं students? शुरू में नहीं बना सकते ना. उसी तरीके से अगर माइसेल्फ से सेंटेंस बनाते हैं ग्रामेटिकली इट इज रॉन्ग. तो हमारे पास लास्ट ऑप्शन क्या रह जाता है? आम. यू शुड से इट आम. कई लोग इसको आई एम बोलते हैं. तो आई पे ज्यादा प्रेशर आपको नहीं देना. आपको बस मैंगो याद रखना है जो फ्रूट्स का किंग है. आपको उसे याद रखना है और हमेशा हिंदी में क्या बोलना है उसे आम. राइट. सो यू कैन गिव गुड इंप्रेशन. नेक्स्ट वन प्लीज. यस प्लीज. If anyone speak to lie to us, then we cannot tolerate. We can't tolerate? We can't tolerate. Such points can be like many people are saying that I am easily convincible or I'm too trusty. So such weaknesses are people are adding on. No doubt they are not wrong weaknesses. It gives a good impression in the eyes. But the major weaknesses which I said, like you should not say negativity, you should not say that lack of confidence or angry, you such weaknesses you should. Otherwise, yeah. Next one, please. Have sufficient confidence in yourself to evoke confidence in the interviewer. Bilkul, students, you should have good confidence to evoke confidence in interviewers. You should have a dynamic confidence. Apni eyes mein itna confident rakho. One of the student has come to me for a job and he stated me, sir, मेरे को जॉब लग रहा है. मैंने कहा ठीक है बेटा तुम्हारे नॉलेज वगैरह कहता सर थोड़ा कम है. मैंने कहा ठीक है तैयारी करो. ही ट्राइड हिज बेस्ट मगर उसका सिलेक्शन नहीं हो रहा था. तो मैंने एक मैनेजर को बोला. मैंने कहा इसको ले लेना, ये लड़का इंटरव्यू देने आ रहा है. वो कहता ठीक है सर मैं इसको ले लूंगा. और उसने इंटरव्यू लिया और उसको लिया नहीं. तो आई आस्क्ड कि यार ये बच्चा गुरुकुल कॉलेज का था, गुरुकुल में कुछ इसको पढ़ाया नहीं गया, मगर अब ये बच्चा मैं चाहता हूँ बी फार्मा है और आप इसे लेते, आपने लिया क्यों नहीं? तो द मैनेजर स्टेटेड यार एक्चुअली मैंने इससे एक क्वेश्चन पूछा. मैंने जो क्वेश्चन पूछा वो ये था, इस कंपनी में इस प्रोफेशन में यू हैव टू वर्क फॉर 18 आवर्स, आर यू रेडी? तो कहते उसका मुंह खुल गया और वो बंद ही नहीं हुआ. मींस वो इतना इस तरीके का उसका रिएक्शन था कि ये क्या हो गया, ये तो मैं जिंदगी में नहीं कर सकता. मतलब उसे अपने आप पर इतना विश्वास नहीं था. और जिस व्यक्ति को अपने आप पर विश्वास नहीं है उसको लेकर क्या करूंगा? तो आई स्टेटेड राइट. सो सेम पॉइंट है, सेम बात हमारा राइटर भी कह रहा है कि सबसे पहले हमें अपने अंदर कॉन्फिडेंस रखना है. वी हैव टू बी कॉन्फिडेंट इनफ ताकि लगना चाहिए दैट वी कैन क्रॉस एवरी टाइप ऑफ इंटरव्यूज. नेक्स्ट वन प्लीज. अनपर्टर्ब्ड का मीनिंग होता है स्टूडेंट अनडिस्टर्ब्ड, यानी कि एक अच्छी लंबी सांस लेकर कॉन्फिडेंट होकर बिना टेंशन के अनडिस्टर्ब्ड है. डरे हुए से जाना, नर्वस होकर जाना, ऐसा नहीं जाना हमें. बिल्कुल, यू शुड हैव इंटरेस्ट इन योर इंटरव्यू. इंटरेस्ट बनाओ अपना इंटरव्यू के अंदर. मेनी टाइम्स व्हाट हैपेंस हम लोगों से ना कि इंटरेस्ट डेवलप कहां से होता है? हमारी ड्रेसिंग से. सबसे पहले वी शुड टेक केयर दैट ड्यूरिंग एन इंटरव्यू वी शुड हैव अ टाई, आवर शूज शुड बी पॉलिश्ड, वी शुड हैव अ डिसेंट पर्सनालिटीज, वी शुड शेव वेल. सो ऑल दिस थिंग्स शोज दैट यू आर इंटरेस्टेड इन दैट जॉब. नेक्स्ट कम्स वो आपका इंटरेस्ट वन कैसे देखता है. वो कभी कभी आपको कहता है यार मैं तो आपको ना 1000 रुपए दूंगा. तो आप कहते हो सर 1000 रुपए में काम होगा? सिर्फ चेक करने के. इस क्वेश्चन को पूछता कैसे आपसे? ही आस्क यू व्हाट सैलरी डू यू वांट? और आप कहते हो सर जो कंपनी देगी सर, व्हाटएवर कंपनी नोस, बिकॉज़ यू आर अ फ्रेशर पर्सन.
एंड यू आर राइट एट योर एंगल, यू आर नॉट रॉन्ग. अगर आप ये जवाब देते हो कि एज पर द कंपनी नॉर्म्स, ये गलत नहीं. बट इसके अंदर थोड़ा और बात भी हो सकती है. सर सैलरी इज नॉट द ओनली एसेंशियल थिंग फॉर मी, जॉब सेटिस्फेक्शन एंड ग्रोथ अपॉर्चुनिटीज आर मच मोर इंपॉर्टेंट. हाउ आई एम श्योर दैट इफ यू मेक मी एन ऑफर इट विल बी इक्वल टू माई क्वालिफिकेशन एंड द करंट सैलरी स्ट्रक्चर ऑफ द इंडस्ट्री. ऐसा जवाब भी बहुत अच्छा लगता है. एंड इफ यूर एक्सपीरियंस यू कैन से अ जॉब चेंज डज इंक्लूड अ रिस्क देयरफॉर डिजर्व्स अ सुटेबल इंक्रीज. ऐसी बात डिप्लोमेटिक बात भी आप बोल सकते हैं. बट द थिंग इज जब आप इस तरीके की बात बोलते हो तो इंटरव्यूअर कभी कभी आपको कहेगा ठीक है यार अगर आपको सैलरी नहीं चाहिए तो हम आपको 1000 रुपीज देंगे आप काम करोगे. उसके अंदर आप क्या कहोगे और बता सकते हैं आप कैसे? हाँ बताइए क्या कहोगे? आई विल डू इट. फिर वो कहेंगे कि 1000 में आप चलाओगे कैसे अपना काम? वेरी गुड, बी क्लैप फॉर हर, वेरी राइट. यही मैं आपको समझाना चाहता था कि आप उसमें भी मना नहीं करेंगे. आप उसमें भी कहना कि सर नो डाउट इफ यू रियली वॉन्ट टू स्टार्ट माई सैलरी विद 1000 यू कैन, बट आई विल वर्क सो एफिशिएंटली दैट नेक्स्ट मंथ यू विल मेक दिस 1:5 एंड नेक्स्ट 10 एंड द नेक्स्ट मंथ 20. आई नो सर माई कैलिबर, मुझे अपने कैलिबर पे विश्वास है. आप मेरी सैलरी मेरे कैलिबर के अकॉर्डिंग आने वाले टाइम में जरूर दे देंगे. एंड ही विल लाफ ऑल्सो, ही मे स्माइल ऑल्सो. वो खुश होगा इस बात से कि वाकई में कोई इंटेलिजेंट बच्चा पर्सन मेरे सामने आया है. Understood? एकदम से घबराने या नॉलेज सर, बिकॉज ऐसा क्यों कहना है मैं? ऐसा इसलिए कहना है स्टूडेंट्स क्योंकि दो द वन हु इज टेकिंग योर इंटरव्यू इज नॉट द बॉस ऑफ द कंपनी. रेयरली, बहुत रेयर होगा कि वो बॉस होगा, वो सीनियर होगा. इतना इन कंपनी ही इज अ सीनियर ऑफ योर, दैट्स व्हाई ही इज टेकिंग इंटरव्यू. फर्क मालूम क्या है? फर्क सिर्फ इतना है कि आप छोटे नौकर हो बड़ा नौकर, इतना ही फर्क है. उसके हाथ में आपको सैलरी देना भी बहुत ही रेयर होगा. कंपनी या आप में आपको सर, मगर वो चेक करता है कि आपके वर्ड्स क्या आते हैं, आपके व्यूज क्या आते हैं. तो आपके व्यूज अगर ऐसे हैं जैसे रहीने ने बताया है तो आई एम क्वाइट सैटिस्फाइड. नेक्स्ट वन प्लीज. फर्स्ट लिसन वेरी अटेंटिवली एंड केयरफुली टू द क्वेश्चन पुट टू यू, देन आंसर इट इन अ नेचुरल एंड नॉर्मल वे. बिल्कुल स्टूडेंट्स, वन ऑफ माय स्टूडेंट प्रेजेंटली शी इज अ लेक्चरर इन नोसगे स्कूल सारिका गुप्ता. शी हैज कम टू मी फॉर इंटरव्यू प्रिपरेशन एंड इंग्लिश कोर्सेस. Presently, she is a very good lecturer. She is, I think, MSc BITEC also, and intelligent lady, no doubt. I appreciate her. During her preparation, I told her that the first question may not be your introduction. Always remember. She said, "No, sir, it is foundation. जब कहीं भी जाते हैं तो हमें अपना introduction तो आना चाहिए." मैंने कहा, "आना चाहिए, but it is not compulsion that you have to give your introduction everywhere, and it is not compulsion that they will ask you your introduction." They can ask other questions also. आप जिस जॉब के लिए जा रही हैं, ऐसा नहीं होगा कि आपको जरूर वही पोस्ट वही चीज मिले जो आप सोच के जा रही हैं. She told me, sir, मुझे नहीं लगता. And she tried her best. उन्होंने आर्मी का इंटरव्यू दिया. And she was rejected. She was quite demoralized. कहती, सर मैं आपके पास इसीलिए आई थी पर मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ. मैंने कहा, डोंट वरी मैडम, अगर एक अच्छी चीज नहीं होती तो एक बहुत उससे भी ज्यादा अच्छी चीज आपका वेट कर रही है. आप वेट करो और मेरे साथ मेहनत करते जाओ, जरूर अपना रिजल्ट आएगा. And the day come, within weeks, she got selected in Nosegay School. And I believe presently also she is there only. And she is teaching well. She is very efficient teacher. And I appreciate her concerns. But the thing is, the same case when this happened with me, I was called in Army School for the lectures of teachers. And I have delivered most of the years those lectures for the teachers development. And when I reached there, I found one principal. And she conveyed me something in English. And she conversed very slow, and I didn't get what she wanted to say and what happened. But I thought that definitely she must be asking about me. She asked something I didn't get. I thought that she must be asking about me, and I started. और मैं शुरू हो गया. मैंने कहा, madam, my name is this and I did this. मेरी उसमें दो books आती, तो मैंने कहा, madam, two books I have written and third book is in pipeline. जैसे अभी तो अपनी फोर्थ बुक पाइपलाइन में ग्रामर की, उस टाइम में स्पोकन वाली पाइपलाइन में थी. तो मैंने कहा, मैडम मेरी दो बुक्स आती है इंटरव्यूज वगैरह पे और मेरी स्पोकन की बुक इन पाइपलाइन पे. और मैंने एमबीए किया एमडी गाजियाबाद एंड वन एमबीए आई डिड फ्रॉम सिम्बायोसिस पुणे एंड आई एम एमफिल इन इंग्लिश. तो कहते ओके ओके ओके. नहीं, मैं ये कह रही थी कि आप आज लेक्चर दोगे या कल से लेक्चर दोगे, सी द डिफरेंस. तो शी वॉज नॉट इंटरेस्टेड एट ऑल माई इंट्रो. शी जस्ट वॉन्ट टू स्टार्ट माई लेक्चर सून. And what I did, I thought that she is asking about me. The question नहीं आए, कोई बात नहीं. एक अच्छी सी लाइन बोलना. May I beg your pardon, please, madam? क्या बोलोगे? May I
Or if you think, sir, it's quite long, we can't remember it, you can even say, pardon, please, madam, sir. बोलिए पार्डन प्लीज मैम. उस समय थोड़ा सा बॉडी पोस्चर आगे हो जाना चाहिए. जैसे आप बैठे हो ना, एग्जांपल आप अगर चेयर पे बैठे हो और इंटरव्यूअर ने आपको कह दिया है कि कुछ क्वेश्चन पूछने हैं एंड यू आर अनेबल टू आंसर एंड यू आर सिटिंग लाइक दिस, एट दैट टाइम यू शुड बी लाइक दिस, पार्डन प्लीज मैडम, सर पार्डन प्लीज, लाइक दिस. यू शुड नॉट गो बैक, पार्डन प्लीज, जोर से बोलो. सो दैट टाइम दे मे रिजेक्ट यू ऑल्सो, दे विल think that this person is arrogant, so you have to bend little, lean forward, और इस तरीके से बताना है कि आपको सुनाई नहीं दिया. Pardon please madam, yes sir. अब मान लीजिए दोबारे उसने बोला और अगेन आपको नहीं सुना, तो आप घबरा जाएंगे. यार अब क्या करूं, खड़ा हो गए थोड़ी ना जाऊं उनके पास, मैडम बताना जरा क्या कह रहे हो. Not possible, है ना. तो उस दौरान आप confirm करो, try to confirm. Even आपको wrong सुना, wrong confirm करो. मैडम यस सर, Do you want to ask about me? Sir, मेरी qualifications पूछ रहे सर आप. You are asking about my qualifications. ऐसे confirm करो उनसे. वो कहेंगे हाँ या ना. नहीं तो वो दोबारा बताएंगे कि नहीं नहीं हम आपका aim पूछ रहे. नहीं नहीं हम आपकी strengths पूछ रहे. Okay sir, do you want strengths? Sure sir. पर आप fear मत करो. हम क्या करते हैं, एक बार pardon please बोल के आप देते. तो ऐसे reaction नहीं सर. Next point. Adopt a pleasing manner of speech. बिल्कुल, जितना उसके please रहो, soft spoken रहो. Because they will put you in anger also. आपको गुस्से में भी लाएंगे. एक मेरा बैंक का स्टूडेंट था, he has come to me for PO post. Sukhpreet. He is a well facilitated Sardar ji, my best student. And I believe he is getting his training from Bangalore. और अभी वो ICIC में PO की post के लिए आएगा. And this question was asked about him, the same question. And he responded very well. And he gains good marks. अगर हम इस तरीके का रिएक्शन पॉजिटिव कर देते हैं तो अच्छा इंप्रेशन. नेक्स्ट पॉइंट, फॉलो द इंटरव्यूअर स्विफ्टली एंड ग्रैब द नीड क्वेश्चंस टू टैकल इट विद मैक्सिमम एनर्जी एंड इंटरेस्ट. बिल्कुल स्टूडेंट्स, फॉलो द इंटरव्यूअर स्विफ्टली. स्विफ्टली मींस तेजी से, स्विफ्ट गाड़ी आती है ना, स्पीड. ग्रैब द न्यू क्वेश्चन, कभी कभी नया क्वेश्चन आपसे पूछ लेंगे वो. भाई अब मेरे पास, आप में से काफी बच्चे तो ऐसे हैं जो एसएसबी के इंटरव्यू के लिए आए हुए हैं और बहुत से अलग है जो लेक्चरर भी बनना चाहते हैं, अलग अलग वेज है, तो डिफरेंट डिफरेंट है. अगर आज मैं कहूँ आप एसएससी का पेपर क्लियर कर देते हो और आप एक बढ़िया पोस्ट के लिए सामने बैठे हो इंटरव्यू के, ही मे आस्क यू एनीथिंग. ही मे आस्क यू, आप कभी डेट पे गए हो? आप कहोगे सर डेट खाए तो है क्योंकि वो खजूर होते हैं, पर ये डेट पे जाना नहीं पता सर, और ये तारीख कौन सी है सर, इस तारीख का नहीं पता. तो आप अगर इतने अनजान हो तो यू विल बी इन अ प्रॉब्लम. तो ही मे आस्क यू क्वेश्चंस वेयर यू आर नॉट वेल प्रिपेयर्ड फॉर, और उस समय आप मेरे बारे में बड़ा बुरा भला कहोगे कि यार सर ने मुझे ये क्वेश्चन बिल्कुल नहीं करवाया, मुझे क्या बताना है इन क्वेश्चंस में, मुझे नहीं पता. इवन गर्ल्स में भी आस्क, वुड यू प्रेफर टू डू लव मैरिज और अरेंज मैरिज. तो यू हैव सम सेंसिबल थिंग टू स्पीक. इट इज नॉट कंपल्सरी यू विल नॉट स्पीक एट ऑल. आप खड़े होंगे, जोड़ेंगे नहीं कि मैं मेरे भाई को बुला के लाती हूँ, आपने ऐसा क्वेश्चन मेरे से पूछा कैसे, ऐसा नहीं होगा. इंटरव्यूअर बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, वो आपसे हर बात पूछ सकते. He is very, very intelligent. You have to be ready for everything. They can ask you anything. कभी-कभी वो आपसे पूछते हैं कि आपकी वॉल जो है, इस आप जिस जो बैक साइड ऑफ योर वॉल, उसका कलर क्या है. तो always, always remember the color which is just in front of it would be the last. कभी कभी डिजाइनिंग होती है कि एक वॉल अलग होती है, मगर अगर उसने एक क्वेश्चन पूछ लिया ना, तो ये गारंटेड है जो वॉल का कलर सामने है ना, वही कलर होगा बैक वॉल. Then only he will ask. So there are little psychological questions also and different questions. But you should be ready for every type of question. नए क्वेश्चन से हमें डरना नहीं है. One of my student, she got selected for an, she was, I believe, going for an interview of MBA entrance. Her mother is in Godara College only, and she asked me this question. Her daughter was asked from an interviewer this question, and the question was. Would you prefer to go movie with us after an interview? क्या आप इंटरव्यू के बाद हमारे साथ मूवी चलोगी? तो वो उसने बड़े सेंसिबल तरीके से बताया. वो कहते हैं सेंस सर, I am used to going movie with only my family members. Since you are not my family member, I am sorry for you. Otherwise, I would have definitely gone. तो उन्हें बहुत अच्छे वे में बताया. ऐसे नहीं कि सर आपने हिम्मत कैसे मुझसे मूवी का पूछने की, आपका मेरा क्या बात सर, आपने मैं भी बुला के लाती हूँ पापा को, ठीक है. तो उन्होंने ऐसा रिएक्ट नहीं किया और बहुत सेंसिबल वे में जवाब दिया. And she got selected also.
Next one, please. Feel ease with your surrounding and be at your ease in the company of the interviewer. बिल्कुल, इंटरव्यूअर कभी कभी क्या करेगा, आपको वो कंपनी नहीं देगा जो कंपनी आपको चाहिए. आप बहुत ही हसमुख मिजाज के हैं, वो आपको हंसने भी नहीं देगा, वो सीरियस होकर आपके सामने बैठा रहेगा ऐसे करके कभी कभी, और कभी कभी बहुत ही मुस्कान डालेंगे, आपको सब कुछ बताएंगे, हाँ जी आइए जी. आप हर चीज के लिए आप तैयार रहे. इवन इफ यू स्टेट सर मैं एग्जॉबियल टाइप का पर्सन हूं, तो वो आपसे कभी कभी ये क्वेश्चन भी पूछ सकता है कि कोई जॉब सुनाओ. तो आपके पास एक अच्छा साफ सुथरा और नाइस वेल मैनर्ड जॉब भी होना चाहिए. मगर ऐसे नहीं कि एक जॉब के बाद आप उसे बोले सर मैं एक और सुनाऊं, तो ऐसा नहीं, इस तरीके से आप नहीं बोलेंगे. आप हमेशा ध्यान रखना इस चीज का. नेक्स्ट प्लीज. Develop your personality to suit the post for which you have applied. बिल्कुल, develop your personality. I am trying my best to develop the personalities of my students because our institute name also personality development. But I should not say that it's a one day miracle or it takes time, students. One day slowly, it takes time to develop your personality. It is not that one day या एक दिन में आपकी personality improve हो जाएगी. But आपकी personality होनी ऐसी चाहिए जो post से relate करे. आपकी हॉबीज होनी ऐसी चाहिए जो पोस्ट से रिलेटेड है. आई रिमेंबर द डे व्हेन वन ऑफ माय स्टूडेंट स्टेटेड मी दैट हर इंटरव्यू वाज फॉर केवी केंद्रीय विद्यालय एंड शी इज इन गंगानगर ओनली इन दिस केंद्रीय विद्यालय गंगानगर आई बिलीव इट इज इन साधुवानी ओनली एंड दिस गर्ल हैज कम टू मी ऑलमोस्ट 4 years बैक. शी इज फ्रॉम साधु शहर. दे हैव दिस स्कूल ऑल्सो एंड बाल भारती स्कूल. So she told me that, sir, if such question arises, then what we should do? Then I conveyed her that if you act sensibly and in a proper manner and show your personality as if nobody can reject you, always you will get selected. And she worked decently, nicely, and the day come when she got selected. And hardly 2-3 months back, I told her father and they stated me that Abu Ganganagari aa gayi hai aur Ganganagari uski posting hai and we are quite happy with the selection. Next one please. Be prompt without being hasty, quick without hasty. Being aggressive. Bilkul, prompt raho, turant jawabi raho, magar jaldbazi mat dikhao. Many times we are showing jaldbazi dikhate hain, jaldbazi, to aisa nahi karna. Haan magar turant jawab, aapse wo kuch bhi poochta hai, aapke paas badhiya acha answer turant ho. Ab students maine aapko har answer artificial karwaya hai. चाहे वो वाई शुड वी टेक यू हो, वाई ओनली यू हो, चाहे वो सैलरी हो, चाहे वो इफ यू डोंट गेट सिलेक्टेड हो, चाहे वो 5 year प्लान हो, वो कोई भी क्वेश्चन हो दुनिया का, आपके पास वो आर्टिफिशियल ट्रेंड है. अब आपका काम क्या है? आपका काम सिर्फ एक ही है, दैट इज यू हैव टू कन्वर्ट इन विच मैनर, इन अ मैनर लाइक दैट क्वेश्चन इज नेचुरल. रिसेंटली एक प्रोफेसर के सिलेक्शन के लिए एक लड़का आ रहा है अपने पास, सतवीर. He is coming for an interview of a lecturer, college lecturer. और ऑलरेडी वो वर्क कर रहा है स्कूल के टीचर का, सेकंड ग्रेड टीचर. एंड ही इज कमिंग टू अस फॉर दिस पर्पज ओनली. एंड स्टूडेंट्स आई हैव सीन वन थिंग इन हिम, जब कभी वो क्वेश्चन याद करता है तो वो उसे अपने नेचुरल वे में डाल लेता है. तो नेचुरल वे में डालना भी एक कला है, जल्दी से नहीं आएगा. द इंटरव्यूअर विल आस्क यू व्हाई शुड आई सिलेक्ट यू, यू शुड हैव अ गुड गाइडलाइन. अगर इस तरीके का क्वेश्चन हो तो मेरे ख्याल से मैक्सिमम में से मैक्सिमम बच्चे हम लोग ऑलवेज वी टेल समथिंग गुड अबाउट अस. अगर मैं आपसे पूछूं कि मैं आपको क्यों सिलेक्ट करूं टीचिंग की पोस्ट के लिए, तो आप क्या बोलेंगे? कुछ आप अच्छा बोलेंगे अपने. सोनिया अगर मैं आपको बोलूं कि मैं आपको इस पोस्ट के लिए या टीचर की जॉब के लिए क्यों सिलेक्ट करूं, आप अपने बारे में क्या कहेंगे? गुड. क्या आप अपने बारे में बैड कहोगे? आप ऐसे तो नहीं कहोगे मैं बहुत बुरी हूं मुझे ले लो सर, सिलेक्ट कर लो मुझे, ऐसा नहीं होगा ना. आप हमेशा कहोगे मैं अच्छी हूं सर, मेरे अंदर बहुत क्वालिटीज है, राइट? अब होता क्या, अब जब हम अपने बारे में अच्छा कह रहे हैं तो आप ये सोचो कितने बच्चे, कितने लोग और जाएंगे वहां इंटरव्यू देने? क्या उनमें से कोई ये कहेगा मैं बुरा हूं? सर आपको भी मैं बुरी हूं, आप जाएंगे आपको भी मैं बुरी हूं. द थिंग इज द इंटरव्यूअर इज अ इमोशनली पर्सन, ही इज नॉट, वी कैन से दैट ही इज फिल्ड विद इमोशंस, वी शुड से. एंड द थिंग इज He is not a calculator. कि हम हमेशा जीरो दबाएंगे तो जीरो आएगा, 10 साल बाद भी जीरो दबाएंगे तो जीरो आएगा. इमोशनली फील्ड जो व्यक्ति है उस आदमी को थोड़ा सा रेस्पेक्ट भी जरूरी है. तो ऐसे क्वेश्चन के अंदर अगर मैं आपको जवाब दूं तो एक सॉलिड और सिस्टमेटिक जवाब यह है कि आपको थोड़ा सा पहले उसको धन्यवाद देना चाहिए कि सर
एटलीस्ट दिस क्वेश्चन वाज आस्क्ड फ्रॉम मी, कहीं ना कहीं मेरे चांसेस बढ़ रहे सिलेक्शन के, इसलिए मुझसे ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है. तो यू शुड से सर, फर्स्ट ऑफ ऑल सर, आई वुड लाइक टू थैंक यू फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी. और यू कैन स्टेट इन डिफरेंट मैनर वर्ड्स ऑल्सो. यू कैन से सर, if you take me, you are giving me an opportunity to fulfill my dreams in this manner. Then you should say a little bit of yourself also. You can say, I am a determined, dedicated person, sir, especially towards my work. And I assure you that if you give me a chance, I'll justify selection by working sincerely and honestly. Sir, I really need one chance to show my strengths. Iske alawa agar aapko koi service experience hai, kuch achhe words hai aapke paas, aap usko use karo, add on karo, bahut acha lagta hai. Agar apni vocab mein kuch achhe badhiya words hai aapke paas, to aap unko add on kar sakte ho. To acha impression padega. और फिर आप उसे जवाब दो. इंटरव्यूअर बहुत इंप्रेस होगा आपसे. ही विल फील दैट यस यार, दिस पर्सन इज नाइस. वन ऑफ माय स्टूडेंट, शी केम टू मी, सर माय नेम इज पूजा. आई टोल्ड ओके पूजा, आप कहाँ से आई हो? शी स्टेट मी, सर मैं होमलैंड सिटी में रहती हूँ और मेरा जो कंप्लीट नेम है बलप्रीत कौर है. आई टोल्ड ओके मैडम, तो आप बताइए आपको क्या हेल्प चाहिए. शी टोल्ड मी, सर आई हैव एन इंटरव्यू इन आर्मी. एंड आई टोल्ड ओके, वेल प्रिपेयर्ड. आर्मी में बहुत सी टीचर्स है, वो मेरी स्टूडेंट्स है, जेंट्स हो चाहे लेडीज हो, मैक्सिमम मेरा स्टाफ आर्मी में है. और मैंने उनको तीन चार टीचर्स ही बताई जो अभी भी जॉब कर रहे हैं. वो कहती है ओके सर, आई नो वेरी वेल, इवन माय सिस्टर इज आल्सो देयर एंड शी इज योर वेलनेशर. आई सेड ओके मैडम, नो प्रॉब्लम. एंड वी स्टार्टेड आवर ट्रेनिंग. हार्डली थ्री डेज के बाद मैंने उनको एक लाइन लिखवाई, आई हैव अ सेलेबल एक्सपीरियंस ऑफ टीचिंग फॉर दिस मेनी ईयर्स. शायद उनको मुझे आइडिया नहीं, पर हम अगर रफ लेते तो फाइव लेते हैं कि अगर फाइव ईयर्स एक्सपीरियंस, तो मैंने उनको क्या लिखवाया, आई हैव अ सेलेबल एक्सपीरियंस ऑफ फाइव. तो मुझसे बोली कि सर ये सेलिब्रियस वर्ड थोड़ा हार्ड है, ये बोला नहीं जा रहा, इसको और क्या कहते हैं. मैंने कहा इसको हेल्दी कहते हैं. वो कहती सर फिर ऐसा करते हैं, मैं इसको हेल्दी बोलती हूँ. मैंने कहा नहीं पूजा, आपको इसे सेलिब्रियस ही बोलना है. कहती नहीं सर, एक्चुअली क्या है सर, ये याद नहीं रहेगा मुझे. मैंने कहा मैडम रहेगा, अगर आपको जॉब चाहिए ना तो आपको जरूर रहेगा. वो कहती ठीक है सर, अगर आप कह रहे हो तो मैं फिर से एक बार मेहनत कर लेती हूँ. और उसको एक दिन लगा और नेक्स्ट डे शी वॉज वेल प्रिपेयर. The day came for an interview within 10-15 days. दिन आ गया, colonels और brigadiers जो भी seniors बैठे होते हैं उनके सामने वो बैठी थी, सामने interviewer बैठे थे, उसका interview ले रहे थे. और उसने just interview के बाद मुझे phone करके recall करवाया कि सर एक बहुत अच्छी बात हुई. मैंने कहा क्या हुआ मैडम? उन्होंने कहा सर during an interview what happened, उन्होंने मुझसे मेरे बारे में कुछ पूछा और मैंने कहा I have a certain experience of teaching for this many years. तो वहाँ पर एक जो brigadier colonel जो भी थे senior, वो कहते हैं ओह salubrious nice. तो उन्होंने वो वर्ड ही उनको ना बहुत भागया या अच्छा लगा, उन्होंने उसको रिपीट किया और बोला कि ये तो बड़ा अच्छा लगा. मैंने कहा मैडम आप सेलेक्ट हो गई. कहती सर रिजल्ट नहीं आया. मैंने कहा ना आप सेलेक्ट हो गई. कहती कहते सर, मैंने कहा आपने अपने इंटरव्यू का मुझे जो बताया तरीका, उससे मुझे पता लग गया कि आपका सिलेक्शन श्योर है. एंड शी वॉज रियली गेट सेलेक्टेड, नाउ शी इज डूइंग जॉब ऑल्सो इन आर्मी. इट इज ओनली थिंग पॉसिबल. कैसा हुआ पॉसिबल? सिर्फ इसलिए हुआ क्योंकि शी एग्रीड अपॉन मी. उसने फटाफट एग्री किया और याद करना शुरू किया. इसी तरीके से ही में आस्क यू अनदर क्वेश्चन. कई बार इंटरव्यूअर आपको बोल देगा हाउ लॉन्ग विल यू स्टे विद अस, आप हमारे पास कितने दिन रहोगे, कितना दिन हमारे साथ काम करोगे. कई बार चेक करता है वो कितने साल रहोगे. तो ये क्वेश्चन बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन है. ये क्वेश्चन का जवाब ही नहीं है, फटाफट इसका जवाब नहीं निकल सकता. इस क्वेश्चन में कैसा फील कर रहे हो आप? इसका फील ये कर रहे हो कि शेखर से पूछा जाए, शेखर तुम्हारी वाइफ ने तुम्हें पीटना छोड़ दिया क्या? हाँ या ना में जवाब दो. अब शेखर बोलता है हाँ, इसका मतलब क्या है? शेखर पहले बहुत पीटता था, बहुत मार खाई है शेखर ने, है ना? और शेखर कहता है ना, इसका मतलब शेखर अभी भी मार खा रहा है. तो शेखर से पूछा गया कि आपकी वाइफ ने आपको पीटा छोड़ दिया या नहीं, हाँ या ना में बोलो. तो बताओ इसका कोई जवाब है क्या? नो, नो आंसर. तो ये क्वेश्चन बिल्कुल ऐसा ही है जिसके अंदर इंटरव्यूअर आपको क्या कह रहा है, आप हमारे यहाँ कितने दिन रहोगे? आप कहोगे सर बड़े सच्चे हो आप मन से, आप कहते सर तीन चार महीने रहूंगा फिर कोई नई कंप्लेंट उठूंगा. तो बताइए वो आपको लेगा क्या? आप सच बोल रहे हैं मगर वो आपको लेगा? आप बोलते हैं सर मैं पूरी उम्र आप लोगों की सेवा करूंगा सर, तो बताइए वो रियलाइज नहीं करेगा कि ये झूठ बोल रहे हैं? Yes, और मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले क्या कहा था कि वो सीनियर है आप जूनियर हो, फर्क सिर्फ इतना बड़ा नौकर आप छोटे नौकर बनने जा रहे हैं, इतना ही फर्क है. वो मालिक नहीं है. और वो आपसे क्या पूछ रहा है, आप कितने दिन यहां पर रहोगे, उसका पता है क्या? जो आपसे क्वेश्चन पूछ रहा है उसका पता है वो कितने दिन रहेगा? उसका नहीं पता वो कितने दिन रहेगा. द थिंग इज हम उसे कह तो नहीं सकते इंटरव्यू में कि सर आपका पता है कि आप कितने दिन रहोगे, जो आप मुझसे पूछ रहे हो आप नहीं कह सकते. अब आपको जवाब देना है एंड द आंसर शुड बी डिप्लोमेटिक, क्योंकि आंसर ऐसा होना चाहिए जिससे नाराज भी ना हो और आपकी बात भी कही है. आप चुप रहोगे तो ये तो सही सही नहीं. तो इन दिस वे यू शुड से सर एज यू नो. तो किसी भी व्यक्ति को
जब हम कोई बात कहते हैं ना और इस तरीके से कहते हैं जैसा कि आप जानते हैं, तो उसके ना थोड़े ये जो शोल्डर है थोड़े श्रग हुए, हाँ मैं तो जानता हूँ, ही फील गुड, जैसा कि आप जानते हैं, तो उसे अच्छा फील होगा। सर एज यू नो देर आर टू टाइप्स ऑफ सेटिस्फेक्शन इन लाइफ, जीवन में दो तरह के सेटिस्फेक्शन है, वन इज जॉब सेटिस्फेक्शन एंड अनदर इज मॉनिटरी सेटिस्फेक्शन। व्हेन बोथ दीज सेटिस्फेक्शन मूव्स पैरेलल, जीवन में दो तरह के सेटिस्फेक्शन है, पहला क्या है जॉब यानी कि कामकाज क्या मिलेगा, दूसरा मॉनेटरी मनी एस्पेक्ट्स। अगर दोनों पैरेलल चल रहे हैं देयर इज नो रीजन फॉर मी फॉर अ चेंज, एंड एज लॉन्ग एज आई एम ग्रोइंग प्रोफेशनली देयर इज नो रीजन फॉर मी आल्सो टू मेक अ मूव। अगर मैं प्रोफेशनली किसी जगह पे ग्रो कर रहा है कर रही हूं तो मुझे चेंज करने की क्या आवश्यकता है। मोर ओवर सर आई डोंट वॉन्ट टू बी रोलिंग स्टोन इन माई लाइफ। जब आप इस तरीके की लाइन बोलते हो कि मैं अपनी लाइफ में एक रोलिंग स्टोन नहीं बनना चाहता या चाहती, तो बहुत ही अच्छा इंप्रेशन आप डालते हो सामने लगे आपको, उसे रियल में रियलाइज होगा कि यार यस ही इज अ जेन्युइन पर्सन और इसके पास बहुत ही अच्छा जवाब है। लोगों से पूछा जाता है आपका 5 ईयर प्लान क्या है और आप क्या करते हो, अपना 5 ईयर प्लान बताते हो कैसे, 5 सालों में मैं ये बनना चाहता हूं, ये जवाब नहीं है। व्हेनेवर समबडी विल आस्क यू व्हाट इज योर नेक्स्ट 5 ईयर प्लान ऑफ लाइफ, आपके पास जो जवाब हो ना उसमें थोड़ा चेंज लाओ, उसमें एक हायरार्की बनाओ, उसकी हायरार्की हमेशा ऐसे बनेगी, इस हायरार्की के हिसाब से बताओ। 5 साल का मतलब हो आप 5 साल को पहले ब्रेक करो और सबसे पहले जिस पोस्ट के लिए जा रहे हो जिस वर्क के लिए जा रहे हो आप उसको हाईलाइट करो, फर्स्ट आई वांट टू जॉइन एज अ दिस, आई विल वर्क हियर सिंसियरली ऑनेस्टली, आई विल रीच दिस। एक अगली लाइन एड ऑन करो कि सिंसियरली वर्क करके आई वांट टू टच सक्सेस लैडर एवरी ईयर, और फिर यहां पर जाकर अपनी टॉप पोस्ट बताओ जो आप 5 ईयर के अंदर चाहते हो, इन 5 ईयर्स आई वांट टू सी मायसेल्फ एट द पोस्ट ऑफ दिस। मगर लेटर ऑन तो आपकी जो शुरुआत है वो होनी चाहिए कि सर फर्स्ट ऑफ ऑल आई वुड लाइक टू जॉइन एज दिस, आई वांट टू वर्क हियर सिंसियर एंड ऑनेस्टली एंड वुड लाइक टू टच द लैडर ऑफ सक्सेस इन अ शॉर्ट स्पैन ऑफ अ ईयर और टू। फिर एड ऑन करो ना कि 5 सालों में अपने आप को यहां पर देखना चाहता हूं। नेक्स्ट वन प्लीज। रैपर्ट, अच्छी रेपुटेशन बनाओ इंटरव्यूअर के साथ, जितनी ज्यादा रेपुटेशन बनाओगे उतना बेहतर। मगर रैपर्ट जो आप बनाओ ना वो कभी भी पेरेंट्स के नाम से नहीं होना चाहिए कि मेरे सर दादाजी भी इस विभाग में है, मेरे पापा भी सर, मेरे पापा के नोन भी है, नहीं। वट एवर रेपुटेशन यू विल मेक, यू विल मेक ऑन योर ओन बेसिस। नेक्स्ट पॉइंट। Look and expression. Bilkul, aapki eyes, aapke expressions, matlab vivacity, utsah dikhana chahiye aapko. Yes sir, ye job mujhe sikhni chahiye, aur this job is very nice for me. Be perfectly normal, perfectly normal, obviously, bravo, normal, aggressive, love nahi rahoge. Show pleasing and graceful manners. Bilkul, politeness and energetic politeness, jitni aap politeness dikhaoge utna acha hai, aur energetic aap obviously rahoge. ऐसा पहन के जाओ जिसमें आप डिफरेंट ना लगो, बस ऐसे कपड़े होने चाहिए जिसमें आप लोगों से अलग ना लगो। अलग आपको सिर्फ अपने शब्दों से होना है, अपने कपड़ों से अलग नहीं शो करना कभी भी इंटरव्यू। पार्टी में हम क्या करते हैं, कोशिश ये करते हैं कि हम अलग लगे, यूनिक लगे, डायमंड लगे, राइट। मगर जब आप इंटरव्यू देने जा रहे हैं तो आप आम आदमी लगने चाहिए, नॉर्मल ड्रेस। क्या कैसे विल लेटर ऑन डिस्कस। नेक्स्ट पॉइंट। गैदर एडिक्वेट जनरल नॉलेज बिफोर अपीयरिंग द इंटरव्यू। अब जीके का वैसे तो कोई एंड नहीं है स्टूडेंट्स, पर मैं उस जीके पे अलावा आपको एक बात कहना चाहता हूं दैट व्हाटएवर इंटरव्यू यू आर गोइंग फॉर, किस कंपनी में आप इंटरव्यू देने जा रहे हो वहां से रिलेटेड जीके। मींस अगर आपसे कोई भी बात पूछी जा रही है इंटरव्यूअर की, तो आप ये बताओ कि उससे रिलेटेड जीके। जैसे आप मान लो किसी कंपनी के लिए जा रहे हो, किसी ऑर्गेनाइजेशन के लिए जा रहे हो, जैसे आप सिप्ला कंपनी के लिए जा रहे हो तो आपको सिप्ला के बारे में पता होना चाहिए। अगर आप केंद्रीय विद्यालय के लिए जा रहे हो तो आपको केंद्रीय विद्यालय के बारे में पता होना चाहिए। अंडरस्टूड स्टूडेंट्स, वो जीके ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जिस पोस्ट के लिए जा रहे हो, जिस कंपनी के लिए जा रहे हो, वहां के बारे में कुछ आपका जीके स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। कई बार इंटरव्यूअर आपसे पूछ लेता है कि हमारे बारे में आप क्या जानते हो। नेक्स्ट पॉइंट। आपको आना जरूरी नहीं है,
तो यू विल से सॉरी सर आई डोंट नो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. क्या बोलोगे? आई डोंट नो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. वेरी सिंपल थिंग. नेक्स्ट पॉइंट. In case the interviewer or interviewer suggests the answer, always show gratefulness to them. बिल्कुल. अब मैं आपको बताता हूँ कि आप कैसे इंप्रेशन डालेंगे इंटरव्यू में. आप लोग खड़े हुए दोनों यहाँ आओ. दोनों जने खड़े हो जाओ. इधर से आइए मैडम. हाँ जल्दी आओ. आप बन जाओ इंटरव्यू और आप बन जाओ इंटरव्यूअर. आप इसमें बैठ जाओ. आप उसके आप इंटरव्यू दे दिए इनको. ओके बैठिए. हाँ ओके. सो अब है ना मैडम आपको क्या करना है इनसे कोई क्वेश्चन पूछना है कुछ भी. आप बोलना हमें गंगा नदी बारे में बताइए. आपको नहीं आता तो आपको क्या बोलना है. फिर इनको बोलना अबाउट योर सेल्फ. इनको सुनाई नहीं दिया तो इनको रिएक्ट करना है कि मुझे क्या बोल के ना दोबारा सुनना है. तो आप इनसे बोलिए पहले अबाउट गंगानगर. आपको आता नहीं मैडम. ध्यान नहीं आपको. हाँ आप मान लो कि मुझे आता नहीं तो आप क्या बोलेंगे. एक्चुअली मैम आई हैव नो आईडिया क्वेश्चन. हाँ थोड़ा सॉरी फील करो. थोड़ा रिएक्ट फील करो. राइट जैसे आप इस तरीके से रिएक्ट करो. पाँव आगे रखो थोड़ा सा इंटरव्यू में. वेरी गुड. सॉरी मैम आई डोंट नो द आंसर ऑफ दिस क्वेश्चन. मतलब थोड़ा सॉरी फील करो. मतलब आपके अंदाज में ऐसा होना चाहिए कि आप ना सच्ची में दुखी हो इस बात से कि आपको ये जवाब नहीं आता है ना. ऐसा फील. अब मैडम आप बोलो आप अपने बारे में बताओ. और इनको सुनाई नहीं दी आप क्या बोल रहे हो. अबाउट योरसेल्फ. अबाउट योरसेल्फ आई एम ललिता अहूजा. आपने सुनाई नहीं दिया तो आप क्या बोलोगी. हाँ हाँ सी हर पोस्चर. शी हैज व्हाट शी डिड. शी एंड लीनिंग फॉरवर्ड थोड़ा सा आगे हुए और क्या बोले ये. पार्डन प्लीज. या फिर आपको क्या बोलना है. मे आई बैग योर पार्डन प्लीज. क्या वर्ड यूज करोगे. मे आई बैग योर पार्डन प्लीज. मगर पोस्चर ऐसा ही रखना जैसे ललिता ने रखा. और सोनिया तो देखो इंटरव्यू ले रही है तो सोनिया आपने पोस्चरिंग में कहीं भी रखे. मगर जो ललिता का पोस्चर इसलिए देखा जाएगा क्योंकि सिलेक्शन इनका होना है. तो एट दैट टाइम हर पोस्चर इज मोर इंपॉर्टेंट. सो वेन एवर यू आर गोइंग फॉर एनी इंटरव्यू यू शुड बी रेडी फॉर सच थिंग्स. अब कभी कभी क्या होगा आपको गंगानगर के बारे में पता है और आपने इनको बताना है थोड़ा सा. जैसे आप कहना यहाँ पर तो बड़ा कीनू मिलती है वीट मिलता है. आप कहना ओके मैडम. आप इनको थैंक यू देना कहना थैंक यू मैडम. आप इनको बोलो गंगानगर बारे में बताओ. ये कहेंगे मुझे नहीं पता सॉरी मैडम. फिर आप बताना दो तीन बातें कीनू है वीट है ऐसे बोलो. बोलो बोलो शाबाश. इन गंगानगर सिटी मेनी ऑरेंज आर अवेलेबल दिस फील्ड एंड वीट इज ऑफ वेरी क्वालिटी हाई क्वालिटी वीट. हाई क्वालिटी वीट. हां सो अब आप है ना इन्हें धन्यवाद दीजिए. ओके ओके. थोड़ी सी और नॉलेज की तरफ बोल रहा हूं. द पॉपुलेशन इज 19 लाख एंड एस्टैब्लिश्ड बाय महाराज गंगा सिंह जी. और इसका जो नक्शा है मैप है वो पेरिस से लिया गया था. हमारे महाराज गंगा सिंह जी लेके आए थे. श्री इसलिए लगाते हैं क्योंकि महाराज गंगा सिंह जी को भी श्री की उपाधि अंग्रेजों से मिली थी युद्ध में लड़ने के लिए पंडवार में. तो हमारे इसलिए श्री लगाते हैं. यू कैन टेल इट इज वेरी गुड प्लेस. बस ये लाइन बोलो सिर्फ. ये थैंक्स देंगे आपको. गुड प्लेस गंगानगर. अब आप इन्हें थैंक्स दीजिए. ओके मैम आई एम वेरी थैंकफुल टू यू टू गिविंग मी लॉट ऑफ नॉलेज ऑफ गंगानगर. अब देखो आपको इसको सोबर डिसेंट वे में क्या बोलना. थैंक यू मैम. थैंक यू फॉर अपडेटिंग माई नॉलेज. क्या बोलना है इंटरव्यू में आपको. थैंक यू फॉर अपडेटिंग माई नॉलेज. मेरे नॉलेज को अपडेट करने के लिए. अपडेट करने के लिए अपडेट वर्ड यूज करना. अपडेट इज वेरी इंपॉर्टेंट राइट. सो इट गिव्स अ गुड इंप्रेशन इन द इंटरव्यूज ऑफ हायर. प्लीज टेक योर सीट. थैंक यू. कम ऑन द नेक्स्ट पॉइंट. Try to show your interest in the job and never give the impression that you are only casually appearing before the interview. बिल्कुल स्टूडेंट्स अपना इंटरेस्ट मेंटेन करके रखो. इंटरेस्ट बहुत जरूरी है. एक स्टूडेंट था मेरा. ही वाज कन्वेइंग मी सर इंटरव्यू में टाई की क्या जरूरत है. मैंने कहा ठीक है बेटा मत पहनो. एंड द डे कम व्हेन ही गॉट सिलेक्टेड तो मैंने कहा तुम बहुत लकी हो तुमने टाई नहीं पहनी और तुम सिलेक्ट हो गए. बहुत अच्छी बात है. अब मैनेजर के सामने कम से कम टाई पहन लेना. ये कंपनी टाई बनवाती है बाकी तुम देख लो. ठीक है ना. ठीक है सर कोई प्रॉब्लम नहीं. कंपनी ने उसको ट्रेनिंग दी. कंपनी ने उसको जॉब दी. जॉब के दौरान फर्स्ट डे था जॉब का. मैनेजर ने उसको बोला आप ही टाई करें. कहता सर मैं टाई घर पे भूला है. एंड दिस मैनेजर सेड ओके तो आप ले आओ घर से. कहता सर एक्चुअली घर 5 किलोमीटर दूर है तो पंचकुला की जॉब. तो ही सेड 5 किलोमीटर अवे सो इट्स बेटर सर आई विल ब्रिंग टुमारो. वो कहता ठीक है परचेस कर लो. कहता नहीं सर मैं कल ले आऊंगा. वो कहता चलो ऐसा करो तुम इस कागज पे साइन करो. उसने साइन करवाया और नीचे लिखा रिजाइंड और लेटर उसके हाथ में दे दिए. कॉपी एक फोटो सेट सुधर दिया.
कहता सर, कहता यू आर रेस्ट्रिक्टेड फ्रॉम द कंपनी, हमने तुम्हारा रेजिग्नेशन एक्सेप्ट किया, जाओ। और बिलीव मी स्टूडेंट, द जॉब वॉज ऑफ ऑलमोस्ट 30,000 rupees पर मंथ। ट्रेनिंग भी की, वेस्ट भी किया टाइम, मनी भी वेस्ट किया, और लास्ट में रिजल्ट क्या निकला? जॉब नहीं मिली। और रीजन क्या था? तो छोटी बातें, बिल्कुल छोटी बातें जो कैजुअल अप्रोच शो करती है, दैट शुड नॉट बी देयर। मेनी पीपल आई हैव सीन, दे आर वेरी लीनियंट इन लर्निंग, दे आर कैजुअल इन लर्निंग आइदर इंग्लिश और आइदर अदर सब्जेक्ट्स, एंड दोज हु आर डायनेमिक, दे बिकम वेरी डायनेमिक। इन गंगानगर आई हैव सीन मेनी ऑफ माई स्टूडेंट्स, दे आर रेजिंग अलॉट, बहुत से ऐसे ऐसे लोग हैं, दे आर अर्निंग अलॉट, दे आर माई स्टूडेंट्स, एंड आई एम वेरी हैप्पी टू सी मेनी ऑफ माई स्टूडेंट्स। आई मेट वन ऑफ माई स्टूडेंट पवन भटेजा, ही इज अ मेडिकल रैप, एंड आई आज देम कैसा चल रहा है, वो कहता सर बहुत अच्छा सर, 50,000 रुपये मैं कहीं नहीं छोड़ता महीने का। तो मैंने कहा बहुत अच्छी बात है यार, तुम प्रोग्रेस कर रहे हो ना, तो मुझे वाकई में लगता है कि हाँ अपनी मेहनत, कहता नो डाउट सर, मैं हमेशा आपकी बात को रेस्पेक्ट दिया। और आई हैव सीन दैट दोज हु हैव स्टडीड वर्क हार्ड, दे गेन एंड दे अर्न अ लॉट। लेट अस गो विद डोंट्स, कि इंटरव्यू में क्या नहीं करना। बिल्कुल स्टूडेंट्स, कई बार क्या होता है हमारे हाथों में कंपन आ जाती है। हमें से कितने बच्चे इस समय ऐसे बैठे हैं जिनके पांव चाहे आज ना हिल रहे हो मगर कभी हिलते हो ऐसे करके, बताओ, सच बताना, सच्ची बताना बिल्कुल। 1, 2, 3, 4 गर्ल्स में देखो आप बता नहीं रहे, अदरवाइज कुछ कुछ पांव आपके जरूर थोड़े बहुत हिलते होंगे, डांस करते होंगे, राइट। तो आपके पांव डांस नहीं करने चाहिए, इट्स अ बैड हैबिट और इससे एनर्जी का भी लॉस होता है, तो आप ऐसा नहीं करेंगे। ओके, और मेनी पीपल आर डूइंग लाइक फिडलिंग। फिडलिंग मीन्स जैसे आप इसको घुमा रही है, आप इस पेन से खेल रहे हो, आप इस यहाँ लगा रहे हो, ये फिडलिंग होती है। फिडलिंग का मीन क्या है, आप भी ये खा रहे थे नेल्स, तो ये फिडलिंग है। देखो इसमें क्या होता है, आप है ना बैठे होगे ना, तो इनवॉलंटरी मसल आपकी काम करेगी। इनवॉलंटरी मसल है, इनवॉलंटरी। या फिर आप काम करो जैसे इन्होंने भी क्या किया, ललिता ने अंगूठी घुमा रही है, ठीक है, तुम क्या कर रहे थे, पेन घुमा रहे, सर क्या कर रहे थे, पेन यहां लगा रहे, वो क्या कर रहे थे, नेल्स खा रहे। तो मींस इनवॉलंटरी मसल, दीज आर इनवॉलंटरी मसल, जो हमें पता ही लगता और रिएक्शन होता रहता है, कट कट, सुन रहे हैं बहुत अच्छे से, मगर ये फील्डिंग कहलाती है। तो नो एवर, नेवर एवर डू फील्डिंग इन ए, नॉट इन इंटरव्यू, इन योर लाइफ ऑल्सो। अगर आप फ्री बैठे हो और कई लोग हाथ चलते रहते हैं, कुछ ना कुछ चलता रहता है, इट्स बैड मैनर्स, बैड हैबिट, यू शुड नॉट। नेक्स्ट पॉइंट, डोंट ट्राई टू अननेसेसरी इलैबोरेट योर आंसर। बिल्कुल, इंटरव्यू ने जितना पूछा उतना बताओ, उसके बाद शांत हो जाओ, ऐसा नहीं होगी आप अननेसेसरी इलैबोरेट करो अपने आंसर को, इट्स बैड। डोंट इंटरप्ट द इंटरव्यूअर। बिल्कुल इंटरप्ट नहीं करना आपको, वो आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछे, आर यू मैरिड, आप कहना यस और नो, आप ऐसे मत कहना आपकी होगी, ठीक है। हाँ जी, नेक्स्ट, डोंट एंटर इनटू एन आर्गुमेंट विद द इंटरव्यूअर। बिल्कुल, आर्गुमेंट्स में नहीं उतरना आप, बड़ा सिली सी बात होती है, सिंपल सी, बड़ी एंजॉयफुल। आप इंटरव्यू में जाते हो और वो आप बोलते हैं हाउ डू यू डू, तो आप क्या जवाब दोगे? फाइन सर। आप क्या दोगे, आप क्या दोगे? फाइन ना। तो आज आपको मैं वो बात बताता हूँ जो 99% लोगों को नहीं पता, एटलीस्ट राजस्थान के। हाउ डू डू का जवाब हमेशा हाउ डू डू होता है। 1% में आगे है ना, आप आगे उस 1% में, 99 लोगों को नहीं पता, आपको पता है 100 में से, राइट। अब सुनिए, ये बात बड़ी यूनिक है, शायद आप कई लोगों को मुझे घूर भी रहे होंगे कि सबने क्या नई बात बता दी। तो ये बात सच है कि इफ समबडी वुड मीट यू और आपसे बोलता है हाउ डू डू, तो आप क्या जवाब दोगे हमेशा? हाउ डू डू। आप कभी भी आई एम फाइन नहीं बोलोगे, क्योंकि ये जो हाउ डू डू है, ये जो है ये संबोधन है। एग्जाम्पल, मैं आपको बोलता हूँ नमस्ते, आप क्या जवाब देते हो? नमस्ते, नमस्ते, है ना। मैं आपको बोलता हूँ आप कैसे हो, तब आप क्या कहोगे? तब आप कहोगे मैं ठीक हूँ, तब आप, मैं आप कैसे नहीं बोलोगे। तो जब आप संबोधन कर रहे हो किसी को, नमस्ते कर रहे हो, आप किसी को राम राम बोलते हो सुबह सुबह, तो आप वापस क्या बोलते हो? राम राम, राइट। व्हाट इज दिस, दिस इज द सेम एज हाउ डू यू डू, बट दिस शुड बी डन ओनली व्हेन वी आर मीटिंग एनी पर्सन फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम इन लाइफ। हम किसी से फर्स्ट टाइम लाइफ में मिल रहे हैं तभी हम हाउ डू डू करेंगे, अदरवाइज हम बोलेंगे हाउ आर यू। आप मेरे से लास्ट संडे मिल लिए थे, हम इंजॉय कराए थे, मॉल में घुमाए थे, लंच कराए थे साथ में, है ना, आपने सेमिनार भी अटेंड कर लिया, हम सेकंड टाइम मिल रहे। अब मैं जब आपसे मिलूंगा मैं आपको बोलूंगा हाउ आर यू, मगर जब आप अपने किसी फ्रेंड से मिलाओगे, आप फर्स्ट टाइम मिलोगे, मिलोगे बात करोगे, तो मैं हमेशा आपको क्या बोलूंगा? हाउ डू डू। और आपका जवाब क्या होगा? हाउ डू डू। तो हाउ डू डू का जवाब हमेशा क्या होगा? हाउ डू डू। और हाउ आर यू का जवाब क्या होगा? आई एम फाइन। अब ये बात हर किसी को नहीं पता, जब आपको नहीं पता तो बाहर को क्या बताओ, राइट। सर, इस सवाल को पूछने का मतलब, इसको सवाल इसलिए कि आपसे कोई पूछ ले तो
कि मान लीजिए कोई इंटरव्यूअर में आपको कह दे हाउ डू यू डू, और आप अंदर जाते हो हाउ डू यू डू सर, और वो आपको कह दे आई एम फाइन, नहीं होता क्या बेटा? आप वो नहीं सर 99% लोगों को नहीं पता, मनोज से बात करता हूँ ये लोग, तो उस समय आप हार जाओगे इंटरव्यू में, उस समय तो आप जीत जाओगे मगर इंटरव्यू में आप हार गए क्योंकि आपने अपना दिमाग ज्यादा चला लिया। सर आपको ये नहीं पता, कोई नहीं सर आप 99% लोगों में से हो तो आप ये गलत इंप्रेशन पड़ जाएगा, तो आर्ग्यूमेंट भी नहीं उतरना उससे। अगर वो ये कहे कि हाउ आर यू, हाउ डू डू, ये कहते हैं वो कहते हैं, आपके ना ठीक है सर मैंने सब पढ़ा था, मैंने सब सुना था, सिंस यू आर माई सीनियर मैं एक बार दोबारा कंफर्म कर लूंगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, दिस शुड बी अ बेटर वे टू आंसर, बजाय इसके कि सर गारंटी है सर 99% लोगों को नहीं पता, अभी बात कराता हूँ सर सबसे भी तो मत करवाना, ठीक है? चलिए नेक्स्ट पॉइंट, if somehow you miss to listen a question you can request the interviewer to repeat it, never answer a question until you have listened. बिल्कुल, मैंने आपको अपना खुद का एग्जांपल बताया लाइव, वन ऑफ माय इंटरव्यूअर व्हेन आई वाज गिविंग एन इंटरव्यू ऑफ वन कंपनी रैलिस इंडिया लिमिटेड, इट वाज रतन टाटास कंपनी और बेस्ट कंपनी है वन ऑफ द, तो मैं उस कंपनी का इंटरव्यू दे रहा था, एक मैनेजर ने मुझे बोला फंक्शंस ऑफ ब्लड क्या होते हैं, मैंने कहा सर फंक्शंस ऑफ ब्लड आर इट वेयर न्यूट्रिएंट्स टू द बॉडी, कहते ओके, कहते और, मैं कहा सर रिकॉल नहीं हो रहे, ब्लड क्लोटिंग बहुत अच्छा एग्जांपल था प्लेटलेट्स के द्वारा पर मुझे याद नहीं आया, कहते चार और बताओ, मैंने दो बता दिए थे, कहते तीन और बताओ, मैंने कहा सर मुझे रिकॉल नहीं, कहते ठीक है अब सुनो ध्यान से क्या हुआ, उसने मुझे तीन बताए, मैंने उसे धन्यवाद भी दिया, मैंने कहा थैंक यू सर, थैंक यू फॉर अपडेटिंग माई नॉलेज, खत्म, इंटरव्यू वापस शुरू हो गया, उसने अलग क्वेश्चन पूछे, मैंने जवाब दिए, फिर क्वेश्चन पूछे, लास्ट में क्या हुआ जब मैं जाने लगा ना, मैंने कहा थैंक यू सर, कहते वेट वेट बैठो, मैंने तुम्हें तीन फंक्शन बताए थे, दो आपने बताए, अब मुझे पांचों सुनाओ। तो इंटरव्यूअर बड़ा इंटेलिजेंट पर्सन है, वो कभी कभी क्या करता है आपको कोई बात का जवाब देना, उस दौरान लिसन नाइस बिकॉज एट लास्ट ही मे आस्क यू अगेन व्हाट आई स्टेटेड, और वो आपका कंसल्टेशन ही देखना चाहता है। अच्छा आप थैंक्स देने के चक्कर में कई बार बात सुनते नहीं, अगला आपको जवाब दे रहा है जो आपको नहीं आता था, आपने क्या कहा थैंक यू सर, थैंक यू फॉर अपडेटिंग माय नॉलेज, बहुत सही बात है, मगर एटलीस्ट पहले अपडेट तो हो जाओ, और अगर आपको उसकी बात नहीं सुननी तो आप दोबारा कह सकते हो सर पार्डन प्लीज डू यू वॉन्ट दिस, ऑफ श्योर नाउ गॉट इट, बिकॉज ही मे आस्क यू एट लास्ट, वो जाते हुए आपको बोलेगा मैंने क्या बताया था बताओ भी दोबारा, ऐसा हुआ है। नेक्स्ट पॉइंट, don't hesitate in answering questions, बिल्कुल स्टूडेंट्स वी शुड नॉट हेजिटेट इन आंसरिंग क्वेश्चंस, हर तरीके का क्वेश्चन वो आपसे पूछ सकते हैं, ठीक है? इवन मेरी एक गर्ल स्टूडेंट से पूछा था कि वेरी सून यू विल गेट मैरिज, रुपिंदर कौर वन ऑफ माय स्टूडेंट, शी गॉट सिलेक्टेड इन बैंक ओनली, निधि सचदेवा एंड चेतन ललित, मेनी ऑफ माय स्टूडेंट्स दे आर प्रेजेंटली वर्किंग इन बैंक ओनली एंड रिसेंटली गेट सिलेक्टेड, यस, तो व्हाइल ड्यूरिंग एन इंटरव्यू आई हैव सीन कि उनमें से कुछ गर्ल्स ऐसा पूछा गया कि अगर आपकी मैरिज हो जाए तो आपके इन लॉज अलाउ नहीं करे तो आप क्या करोगे, तो अगर आपके पास एक बढ़िया जस्टिफाइड जवाब है तो आप दोगे, अदरवाइज आप घूम जाओगे एकदम से, तो इंटरव्यूअर आपसे वो बातें कई बार करेगा जिसके लिए आप तैयार बिल्कुल भी नहीं हो। नेक्स्ट, डोंट शो इल मैनर्स, बिल्कुल इल मैनर्स आप नहीं दिखाओगे, यू आर वेल टैलेंटेड पर्सनालिटीज ऑफ गंगानगर। नेक्स्ट, डोंट बी शैबली और गाउडली, गंदे बंदे कपड़े पहनोगे आप नहीं पहनोगे स्टूडेंट्स। नेक्स्ट, डोंट लुक ग्लूमी, बिल्कुल डल नहीं लगो नैना आपको। डोंट आस्क मोर देन व्हाट इज नीडेड, बिल्कुल स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया कि आपको अगर जॉब्स भी ज्यादा दे तो आप ज्यादा हाईलाइट जॉब्स को नहीं करोगे, आप उतना ही बात करोगे जितनी आपसे पूछी जाए। नेक्स्ट प्लीज, डोंट बोस्ट, बोस्ट होता है डींग मारना शेखी मारना, वो आप ऑब्वियसली नहीं करोगे क्योंकि आप बहुत इंटेलिजेंट हो। नेक्स्ट, डोंट ट्राई टू इवेड आंसरिंग द क्वेश्चंस, इवेड आंसरिंग मतलब है कि उसने जो पूछा है आपको वही जवाब देना है, ऐसा नहीं है कि आप कुछ नई बात बताने लग जाओ, सोचो ये नहीं आता तो वो बताए, ऐसा नहीं हो सकता इन एन इंटरव्यू एटलीस्ट। नेक्स्ट पॉइंट, डोंट बी अग्रेसिव, बिल्कुल स्टूडेंट्स अग्रेसिव नहीं होना आपको, आक्रामक नहीं होना, हर जवाब आपको आता है पर वेट करो, वो आपसे पूछेगा हाँ जी व्हाई शुड वी टेक यू सर बताऊं, डिस्क्राइब यू सर बताऊं, तो इतनी जल्दबाजी मत दिखाओ, सेकेंड्स का गैप भी लो, आप कुछ टाइम का गैप भी लो, वेट, लेट हिम आस्क, टेल अबाउट योरसेल्फ, थोड़ा सा गैप दो, श्योर सर ऑन दिस, ऐसे कर अपनी स्टार्टिंग कर, मींस ऐसे नहीं कि उसने खत्म किया और आपने शुरू कर दिया, ये आक्रामक मींस अग्रेसिवनेस व्हिच इज क्वाइट रॉन्ग। नेक्स्ट पॉइंट, डोंट लूज योर बैलेंस और प्रेशर ऑफ माइंड, बिल्कुल स्टूडेंट्स ही मे डिस्टर्ब यू, ही मे आस्क यू क्वेश्चंस लाइक
which may make you anger also, feel you in anger. Like one of my student was asked, यार तुम लोग बात नहीं है यार, आ तो गए हो तुम पीओ की पोस्ट के लिए. उसका नाम था सरदार जी था वो, उसका नाम कुछ था, he was a सरदार जी and I am not recall, हरजोत नाम था उसका, हाँ हरजोत. तो पीएनबी पीओ के लिए वो सिलेक्टेड है, he is working in presently I think हिमाचल शिमला शायद पोस्टिंग है उसकी. तो जब ये हरजोत की सिस्टर भी मेरी स्टूडेंट रही है पुरानी, बट जब हरजोत गया तो कई बार ऐसा क्वेश्चन आ जाता है, तो उससे पूछ यार यू आर नॉट दैट मच कैलिबर यार, लग नहीं रहे यार. तो वो क्या कर रहे हैं, वो आपको थोड़ा सा डीमोलराइज कर रहे हैं जान कर. तो डोंट गेट डीमोलराइज बाय देयर वर्ड्स. आप स्माइल रखो, नहीं सर कर लूंगा, करूंगा सर, मेहनत करूंगा तो हो जाएगा सर, उम्मीद है. ऐसे नहीं क्यों नहीं करूंगा, कर लूंगा मैं कह रहा हूँ ना, ऐसा मत कहना ठीक है. तो आपके पास एक वे होना चाहिए, स्माइलिंग सा वे, जिससे वो इंप्रेस हो जाए आपसे. हाँ जी, डोंट ट्राई टू ब्लफ और कंफ्यूज स्ट्रेंजर. बिल्कुल ब्लफिंग नहीं करनी, कंफ्यूज नहीं करना. एक मेरा स्टूडेंट इसमें नवोदय मिजोरम में काम कर रहा है अभी, नवोदय स्कूल में, संदीप शर्मा उसका नाम होना चाहिए, संदीप शर्मा. ही हैज सेंड मी वन स्टूडेंट. एक पेरेंट्स आए मेरे पास और वो कहते हैं कि हमारा बेटा है आर्मी से, हम और हम चाहते हैं हम अपने बेटे को कम्युनिकेशन आपसे करवाएं. तो मैंने बोला कि आपको इसका पता कैसे लगा पीडी का, तो कहते सर हमारा एक नॉन है संदीप शर्मा, ही इज अ लेक्चरर इन नवोदय एंड ही इज योर स्टूडेंट. तो आपके पास बहुत ही कम आया था मगर सेलेक्ट हुआ, तो ही इज क्वाइट इंप्रेस्ड विद यू. आई सेड ओके सर. तो ड्यूरिंग एन इंटरव्यू सच क्वेश्चन वाज आस्क्ड फ्रॉम हिम एंड ही गिव मी गुड एक्सपीरियंस रिगार्डिंग एन इंटरव्यू. नेक्स्ट पॉइंट, डोंट ट्राई टू फ्लैटर द इंटरव्यूअर. फ्लैटरी तो हमें बिल्कुल भी नहीं करनी स्टूडेंट्स, हमें भी मालूम है राइट उसने कितनी भी अच्छी शर्ट पहनी हो, आप ऐसे नहीं कह सकते शर्ट आपकी बहुत अच्छी कंपनी की है. ठीक है, कौन सी कंपनी की है सर, सर आपका पेन बहुत महंगा है, कौन सी कंपनी का है. ठीक है, तो आप फ्लैटरी तो ऑब्वियस भूल ही जाना, कॉक्स करना फ्लैटरी करना राइट. नेक्स्ट, डोंट पुट काउंटर क्वेश्चन. काउंटर क्वेश्चनिंग तो मैंने आपसे कहा था स्टूडेंट्स, नेवर नेवर एवर काउंटर क्वेश्चनिंग नहीं होती. आप कितने दिन यहाँ रहोगे वो आपसे पूछेगा, हाउ लॉन्ग विल यू स्टे विद अस, आप काउंटर कर दो सर आपका पता है. तो ऐसा आप नहीं कह सकते इंटरव्यू. नेक्स्ट पॉइंट, डोंट हेजिटेट टू शो योर इग्नोरेंस इफ यू डोंट नो द आंसर. बिल्कुल स्टूडेंट्स, हेजिटेट नहीं होना, नहीं आता नहीं आता. जैसे अभी अभी मैंने आपको करके दिखाया था प्रैक्टिकल कि सॉरी सर आई डोंट नो द आंसर दिस क्वेश्चन, या प्रेजेंटली आई एम नॉट रिकॉलिंग द आंसर सर. और अगर आप गैस भी करना चाहो ना तो आप परमिशन लो पहले, सर प्रेजेंटली आई एम नॉट रिकॉलिंग बट मे आई गैस सर, थोड़ा ट्राई करूँ सर. तो इस तरीके से अगर आपको लगता है मैं ट्राई करूंगा और लगभग सही होगा तो आप परमिशन लो फिर बोलो. नेक्स्ट, एंटीसिपेट एकदम से नहीं करना. डोंट मेक अननेसेसरी मूवमेंट्स ऑफ एनी पार्ट ऑफ द, यस यस, वी शुड नॉट अननेसेसरली मूवमेंट ऑफ आवर बॉडी, अननेसेसरली बॉडी मूवमेंट्स नहीं होने चाहिए. क्योंकि कई लोग है ना बैठते इस तरीके से, जैसे बैठे फिर इंटरव्यू दे रहे हैं, फिर उनके कभी कभी हाँ फिर बालो फिर यहाँ फिर वहां कुछ ना कुछ, फिर उनके पाँव, फिर थोड़ी देर यूं हो जाएंगे, फिर यूं हो जाएंगे, फिर पाँव अंदर कर लेंगे. तो ऐसा कोई रिएक्शन मत दे. यस्टरडे वन बॉय वॉज विद मी, he was sitting like this and we were taking an interview, तो उसका जो posture था वो ये था. हाँ जी, अब इसका meaning पता है क्या होता है student, इसका मतलब है disagreement. तो अगर आपका ये posture है interview में तो ये बिल्कुल गलत posture है, even आपका ये posture भी गलत है. आपके पास सिर्फ एक posture है वो है ये, अपनी गोद में हाथ रखोगे और हाथों को हमेशा ऐसे रखोगे, ऐसे रखो, एक ही posture है. कई लोग फाइल को ऐसे पकड़ के बैठे थे कल, ये भी गलत. और कई लोग तो देखते हैं मैं कोई देख नहीं रहा तो पांव ऊपर रख के बैठ करेंगे आपसे, ये तो बिल्कुल गलत है इंटरव्यू. और कई लोग तो when I was attending one of my meeting, तो मैं गलती से ऐसे बैठ गया एक बार एक कंपनी में, कंपनी का नाम था IPCA, तो हमारे बहुत ही बड़े जड़े माए थे, तो उन्होंने बोला यार मनोज शर्मा आर यू नॉट इंटरेस्टेड इन माई लेक्चर, मैं ऐसे बैठा. अच्छा बैठा भी क्यों बता देता हूँ, एसी बहुत थोड़ा लो था चल रहा था, उसका टेम्परेचर की वजह से ना सर्दी बहुत लगने लगी थी, तो मैं ऐसे हो गया आपकी बात से सहमत नहीं हूँ जो मर्जी कह लो. तो देखो कितना गलत है इंटरव्यू में अगर ऐसे जल्दी से बैठ जाए तो इट्स अ बैड इंप्रेशन. और कभी भी उसकी टेबल को कवर नहीं करना, यानी कि उसकी जो टेबल है सामने अगर आप दूर बैठे तो इट इज वेल एंड गुड, मगर अगर आप टेबल के पास बैठे तो उसकी टेबल पे कभी हाथ मत रखना ऐसे करके. हाँ जी सर, ऐसे कभी मत बैठना. डिस्कशन के टाइम में बैठना, आप क्लास में मेरे साथ बैठे हो आप हमेशा टेबल पे हाथ रखना, मगर जब आप इंटरव्यू में बैठे हो तब आप उसकी टेबल पे कभी हाथ नहीं रखोगे, हमेशा अपनी लैप पे रखो.
इवन फाइल देने का भी वे है, मुझे फाइल दो आप लोगों की पीढ़ी वाली कोई भी दे दो फाइल दे दो। मान लीजिए आप आओ सामने दीपिका उसे बैठो, हाँ थोड़ा सा आगे आई हो, थोड़ा आगे आई हो, बस मुझे फाइल दे दो। जैसे ना मैंने अपनी फाइल रख लिया और आप उससे फाइल मांगिए कि अपने डॉक्यूमेंट दिखाइए। सी योर डॉक्यूमेंट्स। श्योर मैम। योर वी लाइक दिस ऐसे ऐसे नहीं ठीक है ना, एक सेकंड उड़ा देगा वो आपको, एक सेकंड लगेगा वो, क्या वे नहीं है इस आदमी को फाइल पकड़ाने का, ये क्या सिलेक्ट हो गया। तो योर वे इज नाइसली ओपन इट ओके और नेवर पुट इट चेंज एनी टाइम ड्यूरिंग एन इंटरव्यू, हमेशा ओपन रखते फाइलिंग है लैब में है नो प्रॉब्लम, चेंज की जरूरत नहीं है, चेन वाली फाइल जरूर होनी चाहिए मगर चेन लगा के नहीं रखनी, डायरेक्ट आपने खोला उसकी तरफ टर्न करो अच्छे से, अब वो दूर है तो खड़े होके देखे आओ, पहले खुद खड़े ऐसे नहीं आना सोचना इन्हें ना ऐसे मत करना ठीक है, आप खड़े हो गए वेल रिस्पॉन्सिबल ऐसे होंगे आपको, दिस इज द बेस्ट वे राइट। अब मान लीजिए कुछ बातें ऐसी स्टूडेंट्स जो हमारा वे होता है कि हम किसी जगह पर बैठते कैसे, तो ऑफिसर आप आइयो बाहर आओ, आप आओ बाहर आओ फटाफट आओ थोड़ा सा, तो देखते हैं आप किस तरीके से करते हो। मेरे को आपको चेयर लेनी पड़ेगी यार, आप ऐसा करो इस चेयर के आए यहाँ खड़े हो। देखो वैसे तो बॉडी लैंग्वेज इज अ वेरी वास्ट थिंग और जब हम बॉडी लैंग्वेज टॉपिक करेंगे एट दैट टाइम आई विल टीच यू कंप्लीट बॉडी लैंग्वेज, मगर इंटरव्यू का एक बॉडी लैंग्वेज का पार्ट होता है बैठना उठना, तो एटलीस्ट हमें ये आना चाहिए दैट्स इनफ। तो आप है ना आपको इस पे बैठ जाए, आप कैसे बैठे मैं कहूंगा आपने विश कर दिया हमको, हाँ गुड मॉर्निंग अब प्लीज टेक योर सीट बैठिए, हाँ वेरी गुड। अब थोड़ा सा बताया इधर आओ, जो हैंड है ना ये हमेशा यहाँ रखना चाहिए किसी भी चेयर, इससे आपका इंप्रेशन वैसे ही पड़ जाता है बोर्ड, कभी भी बैठने लगो ना किसी भी चेयर में लाइफ में ऑलवेज सिट लाइक दिस, ऐसे आप रखो हाथ रख के थोड़ा सा चेयर सेट करो, फिर आप अंदर आओ, मोस्टली हैंडल्स लगे हुए होते हैं आपके पकड़ने के लिए, अगर नहीं हो तो अनकंफर्टेबल मत फील करो, हल्का सा होकर ऐसे बैठे और पेल्विक पोर्शन हमेशा पीछे रखो, ऐसे कभी मत बैठना क्योंकि थोड़ी देर बाद आप यूं ही स्लविश तो वो ज्यादा गलत इंप्रेशन, तो यू विल सिट लाइक दिस एज मच बैक यू कैन। अब आप सारा भी लेते हो तो कोई बात नहीं, अब मान लीजिए आपको उठ के जाना है तो एक वे क्या है कि हम आम आदमी की तरह जाएंगे, तो मैं आपको कहूंगा कि आप जाइए तो आप कैसे जाओ प्लीज टेक अ सीट, हाँ जी आप बैठ गए ना एक बार बैठ गए, अब आपको जाना है जाके दिखाओ, ऐसे मत बैठना इंटरव्यू में ऐसे रखना, अब आपको जाना है अब जाइए आप वापस कैसे जाएंगे। थैंक यू सर फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी, वेरी गुड। हाँ अब मेरी तरफ देखो, जैसे जब आप बैठे हो ना यू आर सिटिंग लाइक दिस और नाउ यू हैव टू गो, अब आपको जाना है तो हमेशा क्या करो, जब आप खड़े होते हो ना आप चेयर के पास खड़े होकर ये बात करो, आप आ गए आप इधर आए, अब इस चेयर पे हाथ रखो यहाँ पे, इस चेयर को थोड़ा सा सेट करो ऐसे, क्योंकि देखो ये टेबल है तो कई बार जब आप खड़े होंगे ना तो चेयर यहाँ तो यूं हो जाएगी ये यूं हो जाएगी ये, तो व्हाट यू आर सपोज टू डू यू मस्ट कीप व्हेन यू स्टैंड यू मस्ट कीप चेयर से एक अच्छे वे में रखो, उस दौरान आप उसे बोलो थैंक यू सर एंड थैंक यू मैम, व्हाट आर द मेल फीमेल, चाहे दो मेल हो तीन फीमेल हो तीन मेल हो कोई मतलब नहीं, मेल फीमेल है ना बस थैंक यू सर थैंक यू मैम, यहाँ पर हाथ हमेशा रखना चेयर को थोड़ा सा सेट करना है थैंक्स देना है और फिर आपको वॉक करनी है, कर लोगे स्टूडेंट्स इज इट इजी। लास्ट पॉइंट हैव योर सीट इट इज कंप्लीटेड, सो स्टूडेंट टुडे वी हैव गोन थ्रू द डूज एंड डोंट्स ऑफ इंटरव्यूज राइट, एंड आई होप यू मस्ट हैव लर्न सो मेनी थिंग्स रिगार्डिंग इंटरव्यूज एंड इट विल बी इजी फॉर यू टू क्रैक एनी टाइप ऑफ इंटरव्यू, सो थैंक यू वेरी मच फॉर टुडेज लेक्चर ओके स्टूडेंट्स ओके।